الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعد ولا أمة بعد أمتي ولا شريعة بعد شريعتي ولا كتاب بعد كتابي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء لهم الخيرة من أمرهم
مرضيا فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الدنيا حلوة قصيرة وإن الله مستخلفكم فيها فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدنيا مسرعة الآخرة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إذا كثرت الكذب والخمر والميسر والزنا وبعدها سنوات السلاسل وتوفان البحار وطلوع الشمس من مغربها. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. زور سے ایک مرتبہ پیار محبت کے ساتھ نماز والا کل شریف کھول دو ہے. اللهم صل كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. معزز ومكرم علماء الكرام حاضرین مجلس عزیز دوست اور بزرگوں شباب پر پہنچے ہوئے عزیز نوجوانوں پردے میں بیٹھ کر سننے والی میری مائیں اور بہنوں ابھی اس وقت 10:07 ہو رہی ہے. انشاءاللہ العزیز اللہ وعدے کے مطابق مجھے پورا اتار دے 11:15 پر انشاءاللہ اپنی بات کو ختم کر لوں گا. بولو انشاءاللہ. اللہ تعالی جتنی بھی باتیں کہلوا دے اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرما. سب سے پہلا داعی محتاج ہے پھر سامعین سننے والے. اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق نصیب فرما لے اور اللہ آپ لوگوں کو بھی سب کو عمل کی توفیق عطا فرما دے. عزیز میرے بھائیو 10 محرم کی رات کو اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو یہاں جمع فرمایا ہے. دعا کریں کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں جمع فرمائے. مبارک گھڑی ہے مبارک رات ہے دعا قبول ہو گئی بیڑا پار ہو جائے گا انشاءاللہ. جس طرح ہم دین کی مجلس میں یہاں بیٹھے ہیں دین سیکھنے اور سکھانے کے لیے اس سے بیٹھے ہیں اللہ اس کو نجات کا ذریعہ بنا دے امت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے. عزیز و میرے پیارو امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بات کریں گے اس کو اخیر میں لاؤں گا.
लेकिन अब जितना इखलास से बैठेंगे अल्लाह ताला मेरी जुबान पर ऐसी बातें कहलवा देगा, अल्लाह मेरी भी हिदायत का जरिया बना देगा और आपकी भी हिदायत का जरिया बना देगा। अभी तक मैंने कुछ सोचा नहीं है कि मैं आपके सामने क्या बयान करूं। खुतबे के बाद जितनी भी आयतें जहन में आई आपके सामने पढ़ दी है, बस आपके इखलास पर है। जैसी नीयत आसमानों से बोलो वैसे। चलो अपने बात शुरू करते हैं। सबसे पहला इंसान कौन है बोलो जोर से। आप यूं समझो पेट्रोल हो, डीजल हो, गैस हो, ये गाड़ी में डालते रहोगे तो गाड़ी बोलो इंशाल्लाह चलती रहे। आप लोग खामोश हो गए और आप कहेंगे कि मौल साहब रिजर्व में गाड़ी आ गई, अब नींद आने लगी है, अब बात खत्म करो तो इंशाल्लाह सदक अल्लाह नजीर कर दे। फिक्र न करो, सबका साथ बोलो जोर से जरूरी बोलो, सबका साथ सबका विश्वास सही है ना, सबका साथ सबका विश्वास और सबका विश्वास तीनों तीन इंशाल्लाह जीतने के बोलो इस बयान में इंशाल्लाह। सबसे पहला इंसान मेरा और आपका बाप कौन? अब्बा आदम से बात शुरू करता हूं, कयामत पर खत्म करूंगा। अब्बा आदम अलैहि सलाम सबसे पहले इंसान। हजरत जिब्राइल अमीन अलैहि सलाम को सबसे पहले अल्लाह ने जमीन पर उतारा और जमीन पर उतारने से कहा कि जाओ जमीन पे से मिट्टी निकालो। गुजराती में एक कहवाई कि एक फरिश्ता हजरत जिब्राइल अमीन अलैहि सलाम ने अल्लाह पाक के जमीन पर उतारा। गुजराती तो आवड़ती है कि नहीं आवड़ती है? अल्लाह बोलो भाई आता है ना। कहा कि भाई एक मुट्ठी मिट्टी लेके आ जाओ, कांदो लेने आ भी जाओ। हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम आए, मुट्ठी लिया मिट्टी की तो जमीन ने चीख मारी, जमीन चिल्लाई, चीखो पुकार मचाए। जिब्रील अमीन अलैहि सलात व सलाम ने कहा क्यों चिल्ला रहे, क्यों हाय वेला कर रहे हैं, क्या बात है? कि जिब्रील इससे अल्लाह ताला अब्बा आदम को पैदा करेगा और अब्बा आदम से औलाद नस्ल पैदा करेगा, ये दुनिया में आकर कत्लो कताल करेगी, दुनिया में आकर फितने फसाद मचाएगी, दुनिया में आकर गंदगी फैलाएगी। ये पंचायत में तुम क्यों पढ़ना चाहते हो? इस मामले को छोड़ो। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम घबरा गए और मिट्टी को बोलो जमीन पर वापस डाल दिया, चले गए। अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को पूछा लाए ए अल्लाह ये तो ऐसा मामला हुआ, मैं तो आ गया। अल्लाह ताला ने दूसरे फरिश्ते को भेजा, हजरत इसराफील को भेजा जो सूर फूंकने वाले हैं कयामत के दिन, उनको भेजा कि जाओ मिट्टी लेकर आओ जमीन पे से। अल्लाह दुनिया के इंसान को बनाना चाहता है, सबसे पहला इंसान सुनो ध्यान से, वो भी आए मिट्टी ली, जमीन ने चीखों को काल मचाई, हायवेला किया, क्या कर रहे बोले अल्लाह इसे इंसान बनाएगा, उसको अल्लाह दुनिया में पैदा करेगा, वो फितर फसाद मचाएगा, कत्लों की डाल करेगा, तूफान करेगा, ये करेगा वो करेगा, ये पंचायत में ये झंझट में तुम क्यों पड़ना चाहते हो? अजब इसराफील ने भी मिट्टी डाली और बोलो चले। आखिर में आए बहुत सारे फरिश्ते, आखिर में मलकुल मौत को भेजा, किसको बोलो जोर से? मलकुल मौत इज़राइल को भेजा। अजब इज़राइल आए मिट्टी को लिया तो चीखने लगी, पुकार करने लगी, क्या है अल्लाह इसे मिट्टी से इंसान बनाएगा, इससे वो इंसान दुनिया में आएगा, कत्लो कताल करेगा, ये करेगा वो करेगा। बोले मैं उसकी पंचायत में नहीं सुनूंगा,
वो क्या करेगा वो नहीं सुनूंगा, मैं तो अल्लाह के हुक्म को पूरा करने आया हूं। हजरत मिकाइल अलैहिस्सलाम मलकुल मौत मिट्टी को लेकर बोलो जोर से चले गए, उसी मिट्टी से बाबा आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हवा पानी मिट्टी और बोलो जोर से अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाया और पुतला बनाने के बाद 40 बरस तक वो पुतले को अल्लाह ताला ने ऐसा ही रखा, फिर उनके अंदर रूह डाली। क्या डाली जोर से बोलो, यहूदी लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए कि आप आखिरी नबी है, आप सच्चे रसूल है, तो बताओ रूह की जानकारी रखते हो, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं रूह की जानकारी रखता नहीं हूं कि रूह क्या है, जान क्या है, आत्मा क्या है, सौल क्या है, मैं नहीं जानता। तो अल्लाह ने फरमाया कुल रूहु मिन अम्रि रब्बिहिम, ये तो मेरे अल्लाह का एक मानवीय हुक्म है, ये अल्लाह ने किसी को बोलो इसका इल्म दिया नहीं। अब मैं और एक मजबूत छेड़ूंगा तो बात लंबी हो जाएगी। कुरान पाक में अल्लाह ने दूसरी जगह इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने 5 चीजों का इल्म किसी को नहीं दिया, इन्नल्लाहु इंदहू इल्मुस सआ, कयामत कब आएगी इसका सही इल्म किसके पास है बोलो, बारिश कब होगी और कितनी होगी कहाँ होगी इसका इल्म अभी किसके पास है, माँ के पेट में बच्चा है या बच्ची उसका इल्म अभी किसके पास है, एक सेकंड के बाद क्या करने वाले हो इसको बता है बोलो जोर से, एक सेकंड के बाद क्या होने वाला है, मैं और आप उसका नॉलेज रखते हैं, पता रखते हैं, किसको पता है उसकी जानकारी किसके पास है, तुम्हारी और मेरी मौत कब आएगी, कहाँ आएगी, किस वक्त आएगी, किस हाल में आएगी, मुझे और आपको इसका इल्म है नहीं। ये 5 चीजों का खाली तर्जमा बतला दिया, उसको कजा रखते हैं, दूसरी मुलाकात को उसकी तफसीर करेंगे बोलो इंशाल्लाह, इसकी तफसीर दूसरी मुलाकात को, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्सा वयुनज्जिलुल गैब वयअलमु मा फिल अरहाम वमा तदरी नफ्सु मादा तक्सिबु गदा वमा तदरी नफ्सु बिअय्यि अर्दिन तमूत, अल्लाह हर चीज को जानने वाला और खबर। तो मैं आपके सामने अर्ज कर रहा था कि अब्बा आदम अलैहिस्सलाम के अंदर अल्लाह ताला ने रूह फूंकी, रूह डाली। आज मेरा और आपका बदन माशा अल्लाह 6 फीट का है, 6.5 फीट का है, माशा अल्लाह अल्लाह ताला ने तंदुरुस्ती दी है, लेकिन अल्लाह उसके अंदर से रूह निकाल दे, क्या निकाल दे बोलो जोर से, आत्मा सौल निकाल दे, तो ये बदन को इंसान अपने घर में रखता है, वो ऐलान करता है भाई इस बंदे का इंतकाल हो गया है, कितने बजे जनाजे की नमाज पढ़ी जाएगी। आओ कुरान में, हम लोग कुरान ही नहीं समझते, अल्लाह ने हमें ऐसी किताब अता फरमाई है कि पिछले कौमों के वाकियात भी बतलाए, अभी के वाकियात भी बतलाए और आइंदा के भी बोलो वाकियात बताए, लेकिन हमने उस किताब से कोरे, इस किताब से हम दूर है, हम भी दूर और हमारी औलादों को भी उससे बोलो क्या रखा है, दूर रखा है, खाली रखा है। कुरान पाक में अल्लाह ने सूरह वाकिया में इरशाद फरमाया, जब तुम्हारी मौत का वक्त आता है तो फरिश्ता तुम्हारे बदन को नहीं लेता, तुम्हारे पांव के नाखून से रूह को खींच खींच कर निकालता है, इसलिए आप कोई मरता है तो सबसे पहले क्या टेस्ट किया जाता है बोलो भाई, कौसा कि ना टड़िया जो तो ठंडा ठैया सर टंडा ठैया तो परिंदू बोलो भाई अपना हाथ में थी
यू। ये परिंदा पिंजरे से उड़ गया, ये दुनिया एक पिंजरा है, उसमें मैं और आप है, ये ठंडे हो जाते हैं तो बोलो भाई ये यहाँ की दुनिया से मुंतकिल हो गया, आलम बरज़ख में गया। कुरान पाक में उसका नक्शा खींचा है, सूरह वाकिया में अल्लाह कुरान में इशारा फरमाते हैं, फलौला चैलेंज करता है दुनिया के डॉक्टरों को, दुनिया के हार्ट स्पेशलिस्ट को, दुनिया के हकीमों को, दुनिया के वैद्यों को। अल्लाह कहता है मैंने पांव के नाखून से रूह को खींच खींच कर निकाला, गले में लाकर फंसाया, और मरने वाला सकरात के आलम में और अपने हलक से आवाज निकालता है, आवाज निकालता है, उसकी रूह को मैंने गले में लाकर फंसाया है। ए दुनिया वालों, ए दुनिया के बादशाहों, ए दुनिया के वकीलों, ए दुनिया के डॉक्टरों, ए दुनिया के हकीमों, ए दुनिया के साइंस वालों, ये गले में लाकर मैंने जो रूह फंसाई है उसके जिस्म में पैवस कर दिखाओ, तब जीओ नहा, उसके जिस्म में पैवस कर दिखाओ, वापस दौड़ा कर दिखाओ, तो मैंने मानूंगा कि तुम्हारे पास भी कोई ताकत कर सकता है। बोलो भाई, सब लोग हथियार डाल कर यूं कहेंगे मौसा सूरह यासीन शरीफ पढ़ो, क्या कहते बोलो जोर से, सूरह यासीन पढ़ो। और हम तो इतने जाहिल कि पूरी जिंदगी अपने दादा को कहते दादा मैं तुम्हारा पोता, मैं तुम्हारे गोद में बड़ा हुआ, और बिचारे को कलमे की तलकीन के बजाय वो कहते हैं बाजी मैं आवी गयो सूरत थी आवी गयो जो मैंने उठो कि नहीं उठो। पूरी जिंदगी कम पहचाना कि मौत के वक्त भी पहचान करवा रहा है। अब वहां खड़े खड़े कलमे की तलकीन करना है, क्या करना है बोलो जोर से, अरे मुझे बयान के लच्छेदार नहीं करना, मुझे तो कुरान और हदीस आपको समझाना है, कुरान और हदीस समझाना है आपको। आज हम लोग कहां कहां से आते हैं, और मरने वालों को बेचारा सकरात के आलम में मौत की सख्तियों में घिरा हुआ है, और ना दुनिया में है ना आलम बरज़ख में जाने की तैयारियों में है, वो कश्मकश में है, और हम क्या कहते हैं बाजी मनो उड़को, नाना बाजी मुझे पहचानते हैं, पप्पा मैं अभी क्यों। इंसान अपनी पहचान करवा रहा है, वो कहता है पूरी जिंदगी कम पहचाना कि अब पहचान करवा रहा है, अब मेरी जुबान पर कलमा जारी नहीं हो रहा है, वहां खरे खरे तलकीन कर ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये भी याद रखो, ये भी हमारे अंदर जहालत है, आज लग कहते बाजी पढ़ो बाजी पढ़ो, वहां पढ़ाने का हुक्म नहीं है, वहां तलकीन करने का हुक्म है, क्या है बोलो जोर से, तलकीन करने का, क्या आप खड़े खड़े वहां पढ़ते रहो, ये सकारात के आलम में, ये मुसीबत के आलम में, ये सख्ती के आलम में, ये कलमे की आवाज उसके कान तक पहुंच गई और उसकी जुबान से कलमा जारी हो गया, दुनिया से एक मंजिल इंशाल्लाह वो आसानी से पास हो जाए। जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया من آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة जिसका आखिरी कलाम क्या होगा बोलो भाई ला इलाहा इल्लल्लाह होगा, वो सीधा जन्नत में चला जाए। इसलिए जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिल्कुल सही रिवायत, सही मुस्लिम की रिवायत, इमाम मुस्लिम खुसैनी रहमतुल्लाह अलैह ये रिवायत को बयान करते हैं, ईमान पे मरने की बड़ी बड़ी तीन निशानियां हैं, कितनी बोलो जोर से, तीन निशानियां हैं। नंबर एक, उसकी जुबान से कलमा जारी हो, ये सबसे बड़ी निशानी। इसलिए मैंने आज ही जुमा में कोठी के अंदर बयान में मैंने कहा कि जो बंदा सुन्नत समझ करके मौसा जुमा के बाद की तो सुन्नत ही है ना, जोहर से पहले सुन्नत ही पढ़ना है ना,
चलो ने बाद में कर लेंगे, अब सुन्नत तो है। अगर तुमने सुन्नत को हल्का समझकर छोड़ दिया, ये बला ये मुसीबत उसको छोटा समझकर तुमने हकीर समझकर छोड़ दिया, ये ही गुनाह की नहुसत तुम्हें मौत के वक्त जुबान से कलमा छीन दे। और हम उसको क्या समझते बोलो? हल्का समझते। और साहब मेरा बेटा नहीं मानता, करना पड़ेगा, ब्याज का कारोबार करना ही पड़ेगा। मौल साहब झूठ बोलना ही पड़ेगा। मौल साहब क्या करे, मेरी औलाद मेरा बात बोलो नहीं सुनती, मैं मजबूर हूं। तो याद रखो ये गुनाह हो के नहुसते हमें मौत के वक्त, हमें क्या करेंगे बोलो? मौत के वक्त तकलीफ देंगे। इसलिए आपको देसी मिसाल से समझाऊं। देखो मेरा बेटा, मैं आपका नाम नहीं लूंगा, मेरा बेटा है, मेरा बेटा मेरी नाफरमानी करे, मेरा बेटा अल्लाह ना करे, बोलो जोर से अल्लाह ना करे, दुआ करो भाई, मेरा बेटा मेरी नाफरमानी करे, झूठ बोले हैं और लोगों के शिकायत मेरे घर पर लाए, कल उसकी शादी कराने के लिए मैं खड़ा होगा, जब उनको शादी के लिए मैं उसके लिए लड़की ढूंढूंगा, ये बात समझाने के लिए कह रहा हूं कि ये गुनाहों की न हो सकते हमें मौत के वक्त रुकावट बनती है ईमान पर बनते। जैसा मेरा बेटा नाफरमान हो, अब वो जवान हो गया, शादी के लायक हो गया, अब मैं उसके लिए लड़की ढूंढूंगा और मौना सादिक साहब को कहूंगा दमन में कोई अच्छी लड़की ढूंढो, बराबर मैं कहूंगा, अल्लाह ना करे मैं ना कहूं ऐसा, मैं कहूं कि लड़की ढूंढो, अब बहाना लड़की भी ढूंढ ले भाई, और ढूंढने के बाद वो तहकीक करें कि भाई कारी साहब और फूलों के वो छे, इना अखलाक के वजह इन्हों रहन सहन के वो छे, तो लोग कहेंगे यार उसका अब्बा तो बहुत अच्छा है, लेकिन ये शैतान बलि के बेट शैतान पैदा हुआ है। तो बोलो इसके इसके गुनाह उसके बुरी चीजें कहां उसको रोकेगी बोलो भाई? शादी में रुकावट लाएगी। ये देसी मिसाल से मैंने इसलिए समझाया कि एक जवान बच्चा गैर रास्ते पर चला जाता है, उसकी कामयाबी के लिए उसको शादी के लिए रुकावटें उनके गुनाह बन जाते हैं, तो हमारी जिंदगी के गुनाह मौत के वक्त कलमे को बोलो भाई जुबान पर आने से क्या हो जाएंगे? अरे बात समझे कि नहीं समझे? इससे अच्छी तो क्या मिसाल दूं आपको। जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ईमान पे मरने की तीन निशानियां हैं, वो बड़ी बड़ी निशानियां हैं। किसी पर कलमा जारी ना हो, जुबान से कलमा ना पड़े, तो घर बैठे सरपंच वाले मुफ्ती मत बन जाओ कि मौसा तुमने खबर, ये तो बिगैर ईमान के गया, उसने कलमा भी नहीं पढ़ा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया मरने के बाद उसकी पेशानी पर पसीना आया है, सुनो कान खोलकर, उसके मरने के बाद उसकी पेशानी पर पसीना आया है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया ये भी ईमान पे बढ़ने की निशानी है। बोलो सुभान अल्लाह। अगर अल्लाह के रसूल ने फरमाया कलमा भी जारी नहीं हुआ, उसकी पेशानी पर पसीना भी ना आया, फिर भी आप फतवा ना लगाओ, अल्लाह के रसूल ने फरमाया वो दुनिया में हल्की सी मुस्कुराहट लेता था, मौत के बाद उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट भी आई है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया ये भी ईमान पे मरने की निशानी। अगर ये भी तीनों तीन चीजें जाहिर ना हो, तो बुखारी की शरह फतहुल बारी में लिखा है कि मौत की सख्ती के वक्त उसकी जुबान से कलमा जारी ना हो, पेशानी पर पसीना भी ना आए, चेहरे पर मुस्कुराहट भी ना आए, लेकिन मौत से पहले शहादत की उंगली आसमानों की तरफ उठा ले, तो समझ लो ये भी ईमान पे बढ़ने की निशानी। बोलो अल्लाह ताला ये चारों चार निशानियां हमारे अंदर पैदा फरमा दे। कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ, جس کو جہنم کی آگ سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے وہی کامیاب, ورنہ دنیا میں کوئی کسی کو کامیاب نہیں کہہ سکتا۔ اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
अगर कब्र में जाने के बाद, इसलिए सही मुस्लिम का सबक पढ़ाते हुए हमारे उस्ताद ने फरमाया, जब कब्र पर कब्र के बाप चल रहे थे, आलम बरज़ख का बाप चल रहा था, उस वक्त कहा कि जो आखिरी इंसान 40 कदम चल जाता है, कितने बोलो जोर से, 40 कदम चल जाता है, दो फरिश्ते आते हैं, यक्तियादी मलकान, कितने फरिश्ते आते हैं, दो, जमीन को चीरते हुए, सर के जानिब से जमीन को फाड़ते हुए, जैसे बारिश के मौसम में बादल कैसा गाजता है, ऐसे गाजते गाजते आते हैं और वो मैयत का कफन उतारते हैं, उसको यूं बिठाया जाता है, कहा जाता है आगे देख, पीछे देख, दाएं देख, बाएं देख, वो चारों तरफ देखता है, अल्लाह ने जन्नत का नजारा उसको दिखाता है। सही मुस्लिम की रिवायत, कोई ज़ईफ रिवायत नहीं है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया उसको चारों तरफ जन्नत दिखाई जाती है, वो मैयत कहता है, ओ फरिश्तों मुझे चंद सेकंडों के लिए घर जाने की इजाजत दे, मुझे चंद सेकंड के लिए दुनिया में भेज दो, मेरे घर वालों को, मेरे रिश्तेदारों को, मेरे रिश्तेदारों को, मेरे गांव वालों को समझा कर आओ, असल जिंदगी तो मरने के बाद है, ये तो धोखे की जगह है, ये मच्छर का पर है, ये मक्खी का जाला है, किसी से वफा नहीं की उस दुनिया ने, तुमसे क्या वफा करेगी ये दुनिया, मौत के बाद असल जिंदगी शुरू होती है, उस आखिरत की तैयारियों में लग जाओ, मौत के बाद जो आदमी नेक होगा उसको अल्लाह ताला मौत की वो खुशखबरी सुनाएगा। आइए कुरान में अल्लाह ताला तीसरे पारे में सूरह फजर की आखिरी आयत में फरमाते हैं, जो अल्लाह का नेक बंदा होता है, जो अल्लाह की नेक बंदी होती है, मौत के वक्त उसको खुशखबरी सुनाई जाती है और उसके लिए जन्नतुल फिरदौस में से एक मखबल का रुमाल लाया जाता है, कपड़ा लाया जाता है और उसके सीने पर बिछाया जाता है और उसकी रूह को इस तरह निकाला जाता है जैसे मक्खन में से बाल निकाल दिया जाता है। अल्लाह हम सबको उसमें शामिल फरमा दे। बोलो आमीन। तो पूरा बिक गया हूं, आप लोग आराम से उठे। खैर अजीजों मेरे प्यारो, अल्लाह हम सबको नेक बना दे। बोलो आगे। वो तो एसी चालू हो जाए कि एसी को मत देखो, मुझे देखो, मैं चला जाऊंगा फिर दिखने में नहीं आऊंगा जल्दी से। जब नेक बंदा होता है, जो अल्लाह की नेक बंदी होती है, मौत के वक्त जन्नतुल फिरदौस में से एक रुमाल लाया जाता है, रेशमी रुमाल लाया जाता है और उसके सीने पर बिछाया जाता है और उसके सीने पर बिछाकर वो डुबाए उसकी रूह को इस तरह निकाल देते हैं कि आपने बास डॉक्टरों को देखा होगा कि भाई आ इंजेक्शन मारे तो इनो हाथ बहुत भारी है ना, बोट लोट ही जाए। अल्लाह गुजराती तो आवड़े के नहीं आवड़े यार, बोलो तो मैं तो बोलता नहीं हूँ। बास डॉक्टर लोग होते हैं, इंडिक्शन लगाते दुखावा शुरू होता है, रात को बर्फ लगाना पड़ता है और बाहर डॉक्टर लोग ऐसे होते हैं, ऐसे बात करा कर इंडिक्शन लगा देते तो पता भी नहीं चलता है। इसी तरह मोमिन की मौत, नेक बंदों की मौत और नाफरमानों की रूह जो निकाली जाती है, उन दोनों में फर्क मैं आपको बतलाता हूं। जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, जो अल्लाह की नेक बंदियां होती है, उनके लिए रेश में रुमाल लाया जाता है, उनके सीने पर बिछाया जाता है और उनकी रूह को इस तरह निकाला जाता है कि वो लोग पता भी नहीं चलता। और फिर अल्लाह ताला कहता है, या अय्युहन नफ्सुल मुतमईन्ना, सबको याद है ना, बोलो जोर से, सब पढ़ो, या अय्युहन नफ्सुल मुतमईन्ना, ए मुसलमान की रूह, ए ईमान वाले की रूह, ए कलमा पढ़ने वाले की रूह, इरजिई इला रब्बिक राजियतन मरदिया, जा तेरे रब के पास चले। जैसा आपने किसी बच्चे को लिया हो, मैं उसका बाप हूं, मेरे बच्चे को आपने गोद में उठाया और आपने वहां छोड़ दिया और मैंने कहा अच्छा बेटा अच्छा अच्छा अच्छा, तो मेरा बच्चा मेरे पास दौड़ते हुए आएगा कि नहीं आएगा? अल्लाह भी मौत के वक्त कहेगा या ये तो ये दुनिया के झमेलों में फंसा था, ये दुनिया ने तुझे सताया है, ये दुनिया ने तुझे दुख दिए हैं, इर्जी इर्जी आ जा, आ जा, आ जा।
आजा मेरे बंदे आजा, तो मेरे पास चैन और सुकून वाली नींद सोएगा। इरजिनी इला रब्बिक राजियतन मरदिया, जा जा तेरे रब के पास चलेगा और आगे इनाम सुनाएगा। राजियतन मरदिया, जा मैं तुझसे, बाप नाराज होता है तो बुलाता भी नहीं और कहता है हट मेरे सामने। अगर अल्लाह कहता है मौत को इरजिया, आजा मेरे बंदे आजा। राजियतन मरदिया, मैं तुझसे राजी हूँ, मैं तुझसे राजी हूँ। बताओ उस घड़ी जब अल्लाह ये कह दे मुझे और आपको, बताओ दुनिया की तमाम नेमतें फीकी पड़ जाएगी कि नहीं पड़ जाएगी? अरे जन्नत भी फीकी पड़ जाएगी। जन्नत की फीकी इसलिए पड़ेगी कि मेरा अल्लाह मुझसे राजी है, मेरा अल्लाह मुझसे राजी है। राजियतन मरदिया, ये पहली खुशखबरी, और अल्लाह आगे खुशखबरी देगा। रिश्तेदार यहाँ बैठे, ये तर्जमा मैंने आज तक बयानों में कभी नहीं किया। ये तर्जमा मैंने ये आयत के तर्जमे किए हैं, लेकिन ये तर्जमा उस इस अंदाज से तर्जमा, मैं मिंबर रसूल से बैठकर जिम्मेदारी के साथ कसम उठाकर कहता हूँ, ये तर्जमा अल्लाह ने आपके इखलास की बरकत से कहलवा दिया। मैंने आज मेरे बयान हजारों बयान मेरे नेट पर है, आपको ये तर्जमा नहीं मिलेगा। आप राजी होता है, बेटे को छीन सीने से लगा लेता है और कहता देख तेरी माँ बैठी है, देख तेरे रिश्तेदार, तेरे मामा, तेरे चचा, तेरे ये, तेरे वो खानदानों से मिलाता है। अल्लाह भी कहता है आजा मेरे बंदे, मैं तुझसे राजी हूँ, देख तेरे नेक भाई यहाँ है, उनके अंदर दाखिल हो जा। और अल्लाह आगे फरमाता है फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, और देख तेरे लिए जन्नत भी है और जन्नत में तू दाखिल हो जा। तो बाप होगा जिससे बेटा बाप से राजी होगा तो कहा बेटा आजा, देख मैंने तुझे सीने तेरे साथ लगाया, तुझे रिश्तेदारों के साथ भी मिला दिया, अब तू मेरे घर में भी आजा। जो बाप नाराज होता है तो कहता है तू मेरे घर में भी मत आना, तू मेरा नाफरमान है, मैं तेरा चेहरा देखना भी घरवाला नहीं सकता। एक बाप अपने बेटे से नाराज हो, एक बाप बेटे को गले नहीं लगाता। जो नाफरमानी कर कर जिंदगी गुजारी होगी तो क्या अल्लाह मुझे और आपको सीने से लगा लेगा? खुद फैसला करो, मैं नहीं कहता। अब अल्लाह ने फरमाया वदखुली जन्नती, मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। और जन्नत कैसी है? जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत अल्लाह ताला ने ऐसी बनाई है, इन लकुम अन तहयु फला तमूतु अबदा, ए जन्नत यो हमेशा तुम जन्नत में जिंदा रहो, तुम्हें कभी मौत नहीं आएगी। इन लकुम अन तनईमु फला तयअसु अहदा, अब तुम हमेशा नियामतों में रहो, तुमसे नियामत छीनी वो मैयत को कब्र में बिठाया जाएगा और उसको कहा जाएगा आगे देख, पीछे देख, दाएं देख, बाएं देख, वो चारों तरफ जन्नत का नजारा करता है। जब जन्नत का नजारा करता है तो फरिश्तों को कहता है चंद सैकड़ों के लेकर जाने, चंद सैकड़। फरिश्ते कहते हैं पड़े रहो, जो आया है कयामत तक बोलो जा नहीं सकता। और जो नाफरमानों की, ये तो जो अल्लाह के नेक बंदे उसकी रूह का मैंने बतलाया, उसकी रूह निकलते वक्त का बतलाया, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो अल्लाह का नेक बंदा होगा, जो अल्लाह की नेक बंदियां होगी, उसका ऐसा एहसास, ऐसी इज्जत, ऐसा मकाम होगा। और जिसने जिंदगी अल्लाह की नाफरमानियों में गुजारी होगी, मौत के वक्त ही उसका मजा बोलो वो जखने। कुराने पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया इन बच्चा रब्बिका लशदीद, अलबत्ता तेरे परवरदिगार की पकड़ बड़ी सख्त है। जब पकड़ में पड़ाएगा तो बोलो भाई कोई छोरा, दुनिया की हर नेमत दे हो, लेकिन बोलो अल्लाह पकड़ में पड़ाए तो। फिरौन, मैंने दो मरतबा उसको देखा है,
फिरौन सारे नौ फीट लंबा है, कितने बोलो जोर से, सारे नौ फीट लंबा, खूबसूरती भी थी, मालो दौलत थी, इज्जत थी, शोहरत थी, बादशाह था, लेकिन बोलो क्या नहीं था, ला इलाहा तो आज अल्लाह ने उसको इबरत का निशान बनाया और कयामत तक बोलो भाई अल्लाह इबरत का निशान बनाकर रखेंगे। कुरान पाक में अल्लाह ने उसका नक्शा खींचा है, فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية, اے فرعون ہم تیری لاش کو قیامت تک اسی حالت میں رکھیں گے, کب تک بولو قیامت, اسی حالت میں رکھیں گے, کہیں ہزاروں سال گزر گئے بولو بھائی اللہ نے اس کو حفاظت سے رکھا ہے کہ نہیں رکھا. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے قیامت تک اس کو عذاب کا نشان और नाफरमानों के लिए निशानदही बन जाए कि देख लो जब हम पकड़ में पड़ाएंगे तो फिरौन को कैसा पकड़ा, दरिया नील ने उठाकर फेंक दिया, जमीन ने उसे कबूल नहीं किया, पानी ने कबूल नहीं किया, आज जमीन और आसमान कबूल हो गए पीछे पीछे. कुरान कहता है فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية, ऐ फिरौन हम तेरी लाश को कयामत तक इसी हालत में रखेंगे, लिमन खल्फक आया, तेरे पीछे आने वाले जालिम लोगों के लिए निशानदेही बन जाए. दुनिया में तो एड़िया मारेंगे, दुनिया में तो जुल्म करेंगे, दुनिया में मजलूम की गर्दन काट देंगे, लेकिन अल्लाह ने एक दिन रखा है जिसका नाम है बोलो जोर से कयामत. कुरान पाक में अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाते हैं, आज कयामत का दिन है, किसी पर रक्त के बराबर जुल्म नहीं होगा, लिमनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल कहार. अल्लाह खुद कहेगा बताओ किसकी हुकूमत है, बताओ दुनिया में तो बहुत उछलते थे, दुनिया में तो खोपड़ियों के मीनार बनाए थे, दुनिया में तो लोगों पर जुल्म करते थे, लाज़ुल्म अल्यौम इन्नल्लाह सरीउल हिसाब, आज हिसाब का दिन है, तुम समझते छूट गए, हुसैन का बग गर्दन काट कर नेजे पे चढ़ाया और तुम समझते हम कामयाब हो गए, नहीं, इमाम हुसैन की गर्दन ऊंचे जाकर बता दी हम लोग कामयाब हो गए, तुम लोग बर्बाद हो, हम गर्दन कटाने के बाद भी हम इशारतन बतलाते हैं हम बोलो भाई कामयाब, हमने जालिमों का साथ नहीं दिया, हमने किसी पर जुल्म नहीं किया, हमने जिनाकारियों के अड्डे गर्म नहीं किए, हमने शराब के अड्डे गर्म नहीं किए, हमने डीएनटी पीकर हमने लोगों की बेटियों पर हमले नहीं किए, हमने तो अल्लाह रसूल की मानकर जिंदगी गुजारी है, हमें काट दिया जाए, हमें मार दिया जाए, हमें जमीन में ढाड़ दिया जाए, आसमानों से आग आकर जलाकर राख भी कर दे, तो मुसलमानों याद रखो हम मरे नहीं है, हम तो अल्लाह के रास्ते में शहीद हुए हैं और शहीद कभी मरते नहीं है. कुरान कहता है وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقَتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. جو اللہ کے راستے میں مارے جاتے ہیں ان کو شہید بولو بھائی مردہ نہیں کہو. اب جو آدمی مردہ ہی نہیں ہے تب اس کا تاجیہ نکالنا, اس پر غم کرنا, اس پر ماتم کرنا جائز ہے؟ خود فیصلہ کرو, इतना आसान मसला है क्यों समझ में नहीं आता? ये गुनाहों की सजा है जो कान पर आंखों से देखकर दिल पर उसका असर न हो, समझ लो ये भी हमारे गुनाहों की बोलो क्या है, कुरान में है ये बात. हर बात मैंने किससे दलील दी है बोलो जोर से, कुरान से दलील दे रहा हूं. कुरान पाक में अल्लाह ने पहले पारे में पहली सूरत में सूरह बकरा में पहले रुकू में बयान फरमाया ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة. تم دیکھو گے کہ ہاں یہ ظلم ہو رہا ہے لیکن تمہارے دلوں پر اس کا کوئی اثر نہیں, کانوں سے سنو گے یہ مظلوم ہے پھر بھی ان کو مارا جاتا ہے, تم کانوں سے سنو گے لیکن تمہارا دماغ ان کو اپیل نہیں کرے,
तुम्हारा दिल कांपे ना, ये आंखों से देख रहे हो ये जुल्म हो रहा है, ये नाहक है, इस पर जुल्म हो रहा है, ये गलत हो रहा है, फिर भी अल्लाह के सामने ये हमारे आंख के आंसू न निकले तो समझ जाओ हम पर ये अल्लाह का अजाब है, हम पर अल्लाह का अजाब है। ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. یہ بھی اللہ کا بہت بڑا عذاب ہے کفر پر. یہ کوئی ضعیف روایت میں نے نہیں سنا, یہ بالکل قرآن سنا رہا ہوں, قرآن کو لے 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 کر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اور یہ سب سے کٹھن معاملہ ہے کہ موجودہ حالات کے ساتھ قرآن کو جوائنٹ کر کر امت کے سامنے پیش کرنا. واقعات کو پڑھ کر کتاب سے آپ سے بیان کرنا آسان ہے, لیکن موجودہ حالات جو حالات چل رہے ہیں وہ حالات کو لے کر اس کو حدیثوں میں لے جانا, اس کو قرآن سے جوائنٹ کر کر امت تک پہنچانا کوئی آسان کام ہے؟ بولو زور سے. یہ اللہ ہی کہلوا رہا ہے, نہ میرا کمال ہے نہ آپ کا کمال ہے, یہ کس کا کمال ہے بولو بھائی؟ یہ اللہ کی دین ہے. عزیزو میرے پیارو, پہلے انسان کون؟ بولو زور سے. پہلے وہ بات سن لو کہ جو نافرمانی کی روح کو نکالا جائے گا, نافرمانوں کی روح, تو فرشتے آتے ہیں اور اس کی روح کو پاؤں کے ناخن سے مار مار کر نکالتے ہیں. اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا اس کی روح کو نکلتے وقت اتنی تکلیف ہوتی ہے, نافرمانوں کی روح کو نکلتے وقت اتنی تکلیف ہوتی ہے جیسے ایک نائلون کا کپڑا کانٹے دار درخت پر ڈالا جائے, کانٹے دار درخت نائلون کپڑوں کو چھوڑنا نہیں چاہے گا, اور کپڑا بولو بھائی کانٹے دار درخت کو چھوڑنا نہیں چاہے گا. اسی طرح یہ بدن روح کو چھوڑنا نہیں چاہے گا, اور یہ روح بدن کو چھوڑنا نہیں چاہے گا. اور اس وقت فرشتے مار مار کر اس کی روح کو نکالتے, اس کے پورے جسم کا خون سوکھ جاتا ہے اس وقت. اور قبر میں جانے کے بعد 40 قدم جو آخری انسان چلتا ہے, ہمارے استاد نے کہا جو آخری قدم چلنے کے بعد 40 قدم چلنے کے بعد واپس آئے, یہ کوئی حدیث میں لکھا نہیں ہے, میں نے کہیں پڑھا بھی نہیں ہے, کان کھول کر سن لو, کوئی حوالہ مت مانگنا مجھ سے, کیونکہ میرے استاد سے میں نے سنا یہ بات, وہ بھی صحیح مسلم کی حدیث کو پڑھتے ہوئے یہ واقعہ مجھے بتایا تھا, ہم لوگوں کو بتایا تھا کہ 40 قدم چلنے کے واپس اپنی کب اپنی ماں کی, اپنے باپ کی, اپنے بھائی کی, اپنے رشتہ داروں کی قبر پر آ کر کھڑا رہے اور کھڑا ہو کر وہاں کہے مر رب کو کہا میرا رب اللہ, نندین کا میرا دین اسلام, من نبی کا میرا نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہاں کھڑا کھڑا وہ بولتا رہے اللہ چاہے تو وہاں آپ کا سنگل بلو بھائی اس کو وہاں مدد کرتا. لیکن مسلمانوں, جو کافر و مشرک جو اللہ کا نافرمان ہوتا ہے, فرشتے آتے ہیں نیلی نیلی آنکھیں ہوگی, ان کے دانت باہر نکلے ہو, ڈراؤنے شکل کے فرشتے ہوں گے, اور ہر وقت جب میت دفن کیا جاتا ہے قبر میں اور دفن کرنے کے بعد انسان چلے آتے ہیں, دو فرشتے آتے ہیں, وہ وقت عصر اور مغرب کا وقت ہوتا ہے. کیا وہ کون سا وقت ہوتا ہے بولو زور سے؟ عصر اور مغرب کے وقت کیا ہوتا ہے؟ وہ فرشتے ان میت کو اٹھاتے ہیں, جو نیک بندے ہوں گے وہ کہیں گے فرشتوں میں کہاں گیا, تو مر گیا اب اللہ کی ملاقات کو آیا, بولا بھی ٹھہر جاؤ عصر کی نماز کا وقت ہو چکا ہے, مجھے عصر کی نماز پڑھنی ہے. فرشتے کہیں گے اب نماز نہیں, وہ تو گئی جو دنیا میں تھی. لیکن جو کافر مشرک اللہ کے نافرمان کی موت جب قبر میں فرشتے بٹھائیں گے اس کو کہیں گے اٹھ, وہ کہیں گے او ہائے ہائے میں کہاں گیا, میں تو مارا گیا, میں برباد ہو گیا. فرشتے کہیں گے پڑا رہے, اور ایک گز ماریں گے, ایک گز ماریں گے 40 زمین کے نیچے چلا جائے گا, واپس اس کو نکالا جائے گا, واپس مارا جائے گا, نیچے جائے گا, ایسا قیامت تک بولو بھائی قبر میں عذاب. میں نے کل پرسوں ایک واقعہ پڑھا تھا, حضرت مولانا شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ جو معرف القرآن کو حضرت تقی صاحب کے والد صاحب, ان کے والد صاحب نے یہ بیان کیا ہے
कि हमारे जमाने में अंदर एक पानी का पूल आया था, पानी का पूल आया था। पानी का पूल समझते हो? पानी का बोलो भाई, समंदर आया था, क्या कहते हैं उसको, नहर, क्या रेल आई थी, रेल। वो इतने रेल आई कि कब्रिस्तान की तमाम कब्रों को लेकर बोलो भाई मिट्टी को बहा के ले गए। उसमें से एक कब्रिस्तान में से एक कब्र खुल गई जो मैयत नजर आ रहा था। कान खोल कर सुन, मैयत नजर आ रहा था। अब धोबी घाट वाले जो धोबी लोग होते थे, जो वहां कपड़ा धोते थे, उन्होंने देखा कि भाई एक कब्र खुल गई है, वहां के ऊपर की मिट्टी पानी बहा कर ले गई है, अब वो मस्जिद साफ नजर आ रहा है। वो ये हवा चली, ये मशहूर हो गई, लोग बाहर से भी उसको देखने के लिए आने लगे, बाहर से भी लोग देखने आने लगे। तो फरमाते हैदर मौलाना शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह के वाले साहब फरमाते हैं कि मेरे दोस्त ने ये वाकया मुझे बतलाया कि मैं वहां मौजूद था, मैंने देखा कि उस कब्र की पेशानी, वो मय्यित की पेशानी पर एक छोटा सा कीड़ा बैठा हुआ था, एक छोटा सा कीड़ा बैठा हुआ था। वो एक मर्तबा दंख मारता है तो उसका पूरा बदन कांपता है, वो मय्यित का पूरा बदन कांपता है और उसके कलर चेंज होते हैं। वो अजाब के असरात हम आंखों से देख रहे हैं। इतने में एक धोबी को शरारत सूझी, उसने एक ढेला लिया, एक पत्थर लिया, उस कीड़े को मारा। बड़ा ध्यान से सुनो, उस कीड़े को मारा। जब वो कीड़े को मारने गया, कीड़े को तो नहीं लगा, उसके बाजू में जाकर पत्थर लगा। वो कीड़ा वहां से उठा और उठकर वो धोबी की पेशानी पर आया और यहाँ एक दंख मारकर चला गया वापस, बोलो भाई, उस मस्जिद की पेशानी पर आकर बैठ गया। अब वो धोबी यूं कह रहा है कि पता नहीं मेरे अंदर कौन सी आग लगी है, मुझे चैन और सुकून नहीं है, ना आग लग रही है, ना मुझे कोई ऐसा महसूस हो रहा है कि मुझे किसी जहन्नम में डाला गया है, मैं शदीद परेशान हूं। वो इस तरह 3 दिन तक जिंदा रहा और 3 दिन के बाद वो धोबी मर गया। वो कीड़ा उस मैयत की पेशानी पर बैठा, थोड़ा सी देर होती वापस दंख मारता, पूरा बदन कांपना शुरू हो जाता, एक आसार इनके बदन पर जाहिर होते। वहां पर एक मौलाना जो हजरत मौलाना शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह के वाले साहब के दोस्त खड़े थे, वो ये बयान कर रहे हैं कि मैं वहां खड़ा खड़ा ये मंजर देख रहा था, मेरे दिल में ये बात आई कि चलो सुरह यासीन शरीफ पढ़ना शुरू कर दो। उसने यासीन शरीफ पढ़ना शुरू किया और कुरान की तिलावत, जितना भी कुरान याद था मैं पढ़ता गया, पढ़ा, यहाँ तक कि मैं 8 घंटे तक वहां खड़े खड़े कुरान पढ़ता रहा। कितने बोलो जोर से, 8 घंटे तक मैं वहां खड़ा खड़ा कुरान पढ़ता रहा। मैं देख रहा हूँ जैसे जैसे कुरान में पढ़ता जा रहा हूँ, ये कीड़ा आहिस्ता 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 क्या हो रहा है बोलो भाई, खत्म हो रहा। और एक वक्त 8 घंटे की कुरान की तकरीब की तिलावत के बाद उस कीड़े का राख बाकी रह गया इस मस्जिद की पेशानी। अब बताओ, आज हम कहते हैं दीन समझाते हैं, कुरान और हदीस समझाते हैं, तो क्या कहते हैं, मौसाब तमें तुम्हारी कब्र में हुआ ना चेन, हमें तमें तुम्हारी फिक्र करो, हमें हमारी फिक्र। कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नार, अपने आप को भी जहन्नम की आग से बचाओ और अपने अहलो अयाल को भी जहन्नम की आग से बचाओ। अजीजों मेरे प्यारो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कब्र में जाने के बाद, अभी मेरी बात शुरू नहीं हुई अब्बा आदम की, आदम की बात मैंने अभी बोलो शुरू नहीं की है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो नेक बंदा होगा, असल मौत पे ही पता चलता है कि भाई कामयाब है कि पकड़ा गया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया आखिरत की मंजिल में सबसे पहली मंजिल कौन सी है बोलो भाई, जो यहां छूट गया वो हर मंजिलों में छूटता चला गया, जो यहां पकड़ा गया वो हर मंजिलों में पकड़ाता चला। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो नेक बंदा नहीं होगा,
अल्लाह का नाफरमान बंदा हुआ जो कब्र में जाने के बाद पकड़ा गया। हदीस के अल्फाज है अल अमान वल हफीज, ये तुम्हारी गर्दन बोची, फरिश्ता इधर से किधर भी हटकने नहीं देगा। हम यहाँ तो जुल्म कर कर हाई वेला कर कर पुलिस की गाड़ी मंगवा कर छूट सकते हैं, पैसे की थप्पियों के रिश्वत देकर बोलो भाई बचाओ कर सकते हैं, मरने के बाद अल्लाह के अलावा मुझे और आपको बचाने वाला कोई नहीं, मुझे और आपको बचाने वाला कोई नहीं, उसको राजी कर दो, करोगे बोलो इंशाल्लाह। आज दसवीं मुहर्रम की रात है, नियत करके उठो आइंदा जिंदगी इंशाल्लाह अल्लाह की रजा वाली जिंदगियों में गुजारेंगे, बोलो इंशाल्लाह। देखो अल्लाह की कसम खा कर मिंबरे रसूल से बैठकर कहता हूँ, ये कोई इज्जत की कुर्सी नहीं है, ये मिंबरे रसूल, कल कयामत के दिन हम हमसे इसका हिसाब लिया जाएगा, ये कोई इज्जत की कुर्सी नहीं है, ये जिम्मेदारी की कुर्सी है। कोई अल्लाह का नाफरमान बनकर जो दुनिया में जिंदगी गुजार कर जो दुनिया से गया और जो मरने के बाद जो पकड़ा गया उसकी जिंदगी बर्बाद हो जाए। यहां तो इंसान दुख उठा उठा कर उठा उठा कर एक वक्त आएगा मौत आ जाएगी, दुख से बोलो भाई छुटकारा आ जाए, लेकिन मरने के बाद कोई दूसरी मौत नहीं है, मौत को भी मौत आ जाएगी, मौत को भी अल्लाह ताला बुलाएगा कहा मौत तू भी मर जा, आज तू भी मेरी एक मखलूक है तू भी आज मर जा, मौत को भी मौत दे देगा, मौत मांगोगे तो वो आएगी भी नहीं, अल्लाह को राजी करोगे बोलो इंशाल्लाह। आज से एक एक अक्का पक्का वादा लेकर उठो कि अल्लाह आज तक मैंने बहुत नफरत की, अल्लाह आज तक मुझे ने तुझे बहुत नाराज किया है, हमने कदम कदम पर तुझे नाराज किया है, आज मैं पक्का वादा लेकर इस मजलिस से उठता हूँ कि अल्लाह अब से मैं तेरी नाफरमानी से बचूंगा और तू मुझे बचाना, मेरी जिंदगी तेरे को अमानत में देता हूँ कि अल्लाह मेरी जिंदगी को जाये होने से महफूज कर दे। दुनिया से जो अच्छी तरह जिंदगी गुजार कर गए तो मौत के बाद अल्लाह ताला कब्र में कहेगा ए फरिश्तों उसको सवाल जवाब कर, मेरा बंदा रोजा रखकर ज़काते देकर हज करके उमरा करके सदका खैर खैरात करके नमाज़ें पढ़ के मुहर्रम के रोजे रख के रमजान के रोजे रख के मेरे लिए भूखा रहा मेरे लिए प्यासा रहा, उसको कह दो दुल्हन की नींद सो जा। अल्लाह अकबर, यहां हदीसों में मुहद्दिसों ने कलम उठाया, जो हदीस के शरह लिखने वाले हैं उन्होंने कलम उठाया कि भाई अल्लाह ने ये क्यों लिखा इत्मीनान वाली नींद सो जा, अल्लाह ने ये क्यों नहीं कहा आराम की नींद सो जा, अल्लाह ने ये क्यों नहीं कहा चैन वाली नींद सो जा, अल्लाह ने ये क्यों नहीं कहा इत्मीनान वाली नींद सो जा, बहुत सारे अल्फाज है लेकिन अल्लाह ने कौन सा इस्तेमाल किया लफ्ज बोलो भाई दुल्हन की नींद सो जा। अब दुल्हन की नींद सुलाए तो पहली रात की जो दुल्हन होती है, शादी कर कर हम किसी की लड़की को बीवी बनाकर घर पे लाते हैं तो सुबह में उसका शौहर उठाता है या उसका अप्पू उठाता है बोलो भाई, उसका ससुरा बाजी उठाता है, कौन उठाता है, अब तो उल्टा हो गया बीवी खुद शौहर को उठाती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह कहेगा तू दुल्हन की नींद सो जा, कल कयामत का दिन आएगा अल्लाह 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 खुद अपने हाथों से अपने बंदों को उठा देगा और कहेगा या अय्यतुहन नफ्स आजा मेरे बंदे कयामत का दिन आ गया। इदा ज़िलज़िलतिल अर्ज़ ज़िलज़ालहा जमीन में ज़लज़ला आ जाएगा وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا وہ قیامت کے دن کا جو اور کون سا دن ہے اور جس کا تم سے وعدہ لیا گیا تھا وہ دن قیامت کا ہم کہیں گے جو نیک بندے ہوں گے نا جو اللہ کی نیک بندیاں ہوگی وہ کہے گی کیا کون سا دن ہے
आज कयामत करीब कितना सोया, ऐसा लगता है कि अभी एक घंटा सोकर उठा, हालांकि 500 बरस से सोया होगा, 100 बरस से सोया होगा, कोई 800 बरस से सोया होगा, कोई 1000 बरस से सोया होगा, लेकिन उसको जब अल्लाह अपने हाथों से उठाएगा उसको ऐसा लगेगा कि मैंने दोपहर का कैनुल्लाह किया हुआ है। बोलो कौन सी जिंदगी गुजारना है? दो जिंदगी है, एक मानकर जिंदगी गुजारना, एक नाफरमानी करके जिंदगी गुजारना। कौन सी जिंदगी गुजारना है बोलो जोर से, मानकर जिंदगी। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 11:30 हो जाए कोई बात नहीं, 12 हो जाए तो भी कोई बात नहीं, अरे बोलो जोर से, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत हिम्मत वाले हैं। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इदा कसरतिल किज़्ब, जब दुनिया में झूठ आम हो जाए, ये दुनिया टूटने वाली है, ये दुनिया फना होने वाली है, जिस पर हम फखर कर रहे हैं, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, इसी दुनिया पर फखर करते हो, जो एक मच्छर का पर है, बकरी का जाला है, मैं नहीं कह रहा है, अल्लाह का कुरान कह रहा है, ये मच्छर का पर है, ये मकरी का जाला है, अल्लाह उसको तोड़ कर फेंक देने वाला है। और कैसे तोड़ेगा? इतनी बड़ी मस्जिद को शहीद करना हो तो 3-3 जिसी भी लगाना पड़ेगा, कहीं जाने के बाद हफ्ते 10 दिन के बाद बोलो भाई ये टूटेगी, लेकिन अल्लाह कहता है इतनी बड़ी जमीन तुम देखते हो तुम्हारी नजर खत्म हो जाएगी लेकिन मेरी जमीन खत्म नहीं होगी, मेरा समंदर दुनिया से बड़ा समंदर है, आसमान दुनिया से बड़ा है, और एक सितारा इतना बड़ा है उसमें 11 दुनिया आ जाए इतना एक बड़ा सितारा आ जाए, ये दुनिया कई दुनिया उसमें समा जाए इतना बड़ा बोलो वह एक सितारा, वो चांद कितना बड़ा है कई दुनिया और कई सितारे उसमें समा जाए इतना बड़ा चांद है। और आज का लोग कहते हैं, साइंस वाले कहते हैं कि हम चांद पर जाकर आए, अरे गधे लोग, चांद तो बहुत ऊंचे है, बादल बोलो भाई, बादल नीचे है और चांद तो बड़ा ऊपर है, आज तक किसी की बोलो भाई इतनी अल्लाह ने उम्र ही नहीं दी कि वो चांद पर जाए। सही हदीस बुखारी की, जमीन से लेकर पहले आसमान पर जाना हो तो 500 बरस होने चाहिए, कितने बोलो जोर से, 6 कोई ना पाए 500 बरस, हाँ तो सेंचुरी मावना भाबा पड़े, 50 मावना भाबा पड़े तो वे 500 बरस कौन जीवन, तो ये जमीन से लेकर पहले आसमान तक कितने बरस की मुसाफरी, बुखारी की हदीस है 500 बरस होने चाहिए। और आज अमेरिका वालों ने पिक्चर बना दिया और हमने बोलो वह मान भी लिया। अब मैं उनको दलील देता हूँ, सुनो उनकी ही किताब से दलील देता हूँ, ब्लिन किंटन एक माई लाइफ किताब लिखते हैं, 256 के सफे पे लिखते हैं कि भाई लोग ने दुनिया को धोखा देने के लिए कई करोड़ों डॉलर घपला किया उन्होंने और ये पिक्चर बनाया। साइंस वाले कहते कि हम जाएंगे इससे नाक कटे, इसलिए अमेरिका वालों ने पहले पिक्चर बनाया कि हम चांद पर जाकर आ गए। अगर ग्लिन क्लिंटन लिखता है कि भाई तुम खुद यूं कहते हो, देखो दलील कितनी जोरदार भी है, ग्लिन क्लिंटन उनकी किताब माई लाइफ में 256 के सफे में लिखते हैं कि तुम खुद बेवकूफ लोग यूं कहते हो कि चांद पर हवा, अरे बोलो जोर से, चांद पर हवा नहीं, तुम खुद यहां से ऑक्सीजन लेकर गए और तुम वहां जाकर अमेरिका का झंडा लहराते हो, वहां हवा ही नहीं तो तुम्हारा झंडा लहरा कैसे, और हम बेवकूफ भी बन गए, हम तो ना दुनिया को जानते हैं ना बोलो भाई दीन को जानते, ना कुरान हदीस से कोरे ना दुनिया की किताबों से कोरे, बस अच्छा खाओ, अच्छा पियो, अच्छा कपड़ा पहनो, अच्छे से अच्छी गाड़ी इस्तेमाल करो, स्मार्ट मोबाइल इस्तेमाल करो, हम समझते हैं लॉयल फैमिली के लोग हो गया चल, और दुनिया से जी कर मर गए। कुरान पढ़ो ना, दुनिया पढ़ती है, आज मेरी मुसलमान कौम ना दुनिया को हासिल करती है ना दीन को हासिल करती है। मोदी साहब अभी आए अमेरिका से, कितने मुल्क से सफर करके आए तो सबसे पहले उन्होंने यही भाषण दिया कि मुसलमान कौम पस्ता कौम है, उनके पास दीन नहीं है, तुम क्या समझते हो। अब मैं उस पर ज्यादा बोलने जाऊंगा तो मुसलमानों 12 इस पर ही बच जाएंगे। आज हमारी कौम में न दीन है न बोलो भाई दुनिया, न दुनिया को जान न दीन को जान, हमसे ज्यादा हमारा दीन यहूदी जानता है,
हमसे ज्यादा हमारा दीन ईसाई जानता है, हमसे हमारा दीन पादरी लोग साधु लोग जानते हैं, लेकिन हमें अल्लाह हमें कुरान में क्या कहता है बोलो हमें पता। 50 साल के हो गए, 60 साल के हो गए, 70 साल के हो गए, लेकिन अल्लाह सूरह फातिहा में क्या कहता है, मौसम है तो मौसम ने खबर मुने क्या मौसम ठेका लेके बैठे इसको कि कुरान मौसम ही लेके समझेंगे। कुरान तो सबके लिए उतरा, कुरान तमाम ईमान वालों के लिए रहबरी कर रहा है, सिर्फ उलमा के लिए नहीं। हाँ, उलमा आपको कुरान समझाएंगे, उनकी सोहबत में रहकर कुरान को सीखो, बुरा ना लगाना। ये तो पहली मुलाकात है, तो अभी इतना ही जलाल में आया, दूसरी मुलाकात पर इससे ज्यादा तवक तेज होगा इंशाल्लाह। तो अजीजों मेरे प्यारो, जो अल्लाह का नेक बंदा होगा, जो अल्लाह की नेक बंदी होगी, मौत के बाद उसको कहा जाएगा तो किसकी नींद सो जा, दुल्हन की नींद। और जब कयामत का दिन आएगा, और अल्लाह कयामत का दिन लाएगा बहुत जल्द, जब दुनिया में क्या आम हो जाए, झूठ। जब इंसान झूठ बोलता है तो समझता है मैंने बहुत बड़ा काम किया, बेवकूफ बनाता है, अनी टोपी अनी बेड़ावी अनी टोपी, और साहब बहुत एक नंबरों में तो उसमें मेरी बात नहीं हुई। अब इंसान झूठ बोलता है उसमें भी फखर करता है, वाह नाकामी करवा चाहता था। शायर क्या कहता है, वाह वाह नाकामी करवा जाता रहा, वाह नाकामी करवा जाता रहा, करवा के दिल से एहसास गुना जाता रहा। जब इंसान गुना करता है उसको गुना ही नहीं समझता, अब गुना ही नहीं समझता है तो बोलो क्या करेगा, उस पर फखर करेगा, मौसम आपका झूठ हो कोई नहीं है। अब अल्लाह झूठ बोला फखर समझता है, कुरान क्या कहता है, कुरान कहता है अला लअनतुल्लाह अलल काज़िबीन, झूठ बोलने वाले पर अल्लाह की फिटकार है। और मैं समझता हूँ कामयाब हो गया, उधर अल्लाह कह रहा है फिटकार है, तेरे पर लानत है, तेरे पर नहुसत उतर रही है, और मैं समझता हूं बोलो कामयाब। अब बताओ अल्लाह का कलाम सच्चा या हम सच्चे, बोलो जोर से मिलकर अल्लाह का कलाम। इदा कसुरतिल किल वल खमरु वल मैसिर, शराब आम हो जाए। देखो हमारी औलादे एमडी पीढ़ी, हमारी औलादे एमडी पीढ़ी 12 12 15 15 20 20 साल के लौटे आज एमडी पीढ़ी शराब के नोशे बियर हो। इसलिए हदीस में उलमा से पूछो, यहां बैठे मुझसे बड़े बड़े उलमा, पूछो कयामत से पहले पहले शराब के नाम को बदल बदल कर दिया जाएगा। मौसम आ तो हुक्को छे, हुक्को इनो फेवर अलग छे, आ स्ट्रॉबेरी छे ना पाइनएप्पल छे ना आ ये छे ना आ ये छे, हो रहा है कि नहीं हो रहा। और तो हम भी कहते हा बेटा हा, बराबर खींच बराबर खींच। अब वो खींचेगा अभी वो जवानी के आलम में, तू बुढ़ा होगा तो तुझे खींचेगा लकड़ी के साथ, फिर कह गए अल्लाह हमारी औलाद तो बर्बाद हो गई। अरे जब बर्बाद हो रही थी तो आंखों से देख रहा था, अल्लाह की नाफरमानी आंखों से देख रहा था, कहता है खींच खींच, अब तेरे पर खींची जा रही है, अब तू बर्दाश्त कर इसको। अब बापों के पास जाओ, साहब तारीफ बनाई गई, बोलो बोलो वो नाफरमान से, सबसे पहले नाफरमान तो तू बना अल्लाह का, तो तेरी औलाद को अल्लाह ने तेरे ऊपर मुसद की है। कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, अल्लाह ने तुम्हारी औलाद को माल को तुम्हारे लिए क्या बनाया है, फितना बनाया। इन्हीं औलादों की तरबियत नहीं करेगी और इन्हीं औलादों को नींद नहीं पढ़ाया, इन्हीं औलादों को कुरान और हदीस से दूर रखा, तो याद रखना ये औलाद मेरे लिए और आपके लिए बवाल बन जाएगी, बवाल बनेगी। और ये वाकियात हम हर जगह गली गली गांव गांव शहर शहर घूमते हैं, हमें लोग बतलाते हैं मौसा हमारे औलादों के लिए बहुत बूढ़े हो गए, उनकी कमर टेढ़ी हो गई, हमारे हाथ पकड़ के रोते मौसा हमारा बहुत करो। जब औलाद नाफरमान हो जाती है सबसे बड़ा अजाब माँ बाप पर वहीं से शुरू हो जाता है। अल्लाह मेरी और आपके औलादों को नेक बनाए, बोलो अल्लाह हमारी औलादों को हमारी आंखों की ठंडक बनाए। देखो मुसलमानों 2.5 लाख लड़कियों ने ईमान छोड़कर गैरों के हाथ में हाथ दे, आज से नहीं 2 साल से बोल रहा हूं, 2 साल से चिल्ला रहा हूं अपनी कौम के अंदर से,
कि अपने औलादों को दीन पढ़ाओ। एजुकेशन एजुकेशन एजुकेशन, इतना एजुकेशन दिया, वो तरक के पीछे लगाया, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, वो नहीं दिखाता बेटी पढ़ाओ बेटी पटाओ, उसका माना ये लिखा हुआ था। अरे अजीजो मेरे प्यारो, अभी भी हमने नींद की आंखें नहीं खोली, हमने अभी भी इत्मीनान वाली नींद की आंखें नहीं सूंघी, यही हमने रवैये इख्तियार करते रहे, यही ऐशो आराम करते रहे, हमारी औलादों पर हमने ध्यान और तवज्जो नहीं दी, इन्हीं औलादों को अल्लाह के पास क्या मुंह दिखाएंगे कल, याद रखो मेरा औलाद। डेढ़ दो लाख लड़कियों ने ईमान छोड़ दिया। इसलिए मैंने अभी मैं गाड़ी में आ रहा था, मुझे मौलाना ने फोटो बताया कि मौलाना देखो अपने वाली लड़की गैरों के साथ चली गई, दोनों फोटो है मेरे पास। मैंने कहा अभी मौलवी का रिश्ता जाते लोग मौसम आज तो मौल साहब छे दाड़ी और छे हूँ के बोलो जोर दी मौल साहब छे इनाटे कौन शादी करे। मैंने खुद 62 लड़कियां देखी थी शादी के लिए, कितनी बोलो भाई मौल साहब तो मौल साहब छे 4000 रुपया मैं हूँ घर चलाऊ। मैं अपने खुद का वाक्य बतला, मैं लोगों की बात क्यों बतलाऊ, झूठ भी हो सकती है लेकिन ये आपके सामने बैठा। 62 लड़कियां मैंने देखी थी, 62 बस सबने कहा तो आजा पगर मां ये हूं करे ना मेरी पूरी ना हूं कोला है ना। अब शादी के बाद दो बच्चे का बाप हो गया तब रिश्तेदार तब सर तुम्हारी शादी थी ये मेरी कोई नहीं छे को दे बोलना बाप छोया बैठा है जब चाहिए थी तब तो भी नहीं देखते हैं। मेरे वालिदा मोहतरमा को अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे, मेरी जो सासू माँ है मेरे को अभी तक पगार भी नहीं पूछा, मेरी शादी वांकानेर में हुई है, मेरा फूफी साहब मेरी फूफी यहाँ थी वांकानेर में बागडोली वांकानेर, मेरी ससुराल यहाँ है। मेरी वालिदा मोहतरमा मेरी सास ने आज तक मेरा पगार नहीं पूछा कि मौसम तुम्हारा पगार कितना। उन्होंने मुझे एक लफ्ज पर बेटी दी, कौन से लफ्ज पर, मैं जब लड़की देखने के लिए गया तो घर में एंटर होते वक्त अस्सलाम वालेकुम कर कर दाखिल हुआ। क्या मेरी सास मामा ने कहा कि इतने सारे लड़के देखने आए किसी ने सलाम नहीं किया, आप बहुत सारे सलाम करो हमारी कोई हमने आप ही देवा सिर्फ सलाम करो, सलाम पर मुझे बीवी मिली है। आज तो करोड़ रुपए देने के बाद भी मौलवियों को रुपये बोलो भाई बीवी नहीं देते, जो खाना मौलवी खिलाएगा, जो ऐश आराम मौलवी देगा, जो गुमाना मौलवी करेगा, दूसरा नहीं। आज गैरों के हाथ में हाथ देकर हमारी बेटियां हाथ मुसलमानों, मेरी माँ बहने भी सुन रही है उन तक बात पहुंच रही है मेरी, आज मुसलमानों चंद टके के लिए चंद रुपयों के लिए ईमान को बेचकर गैरों के हाथ में हाथ देना गवारा समझती है तो मौलवियों के हाथ में हाथ देना क्या गुनाह समझते, देना चाहिए, तुम्हारी बेटी की आखिरत भी बनेगी और बोलो भाई दुनिया भी बनेगी। गैरों के हाथ में भाग जाती है, 2 लाख लड़कियां ईमान वाली ईमान छोड़कर गैरों के हाथ में हाथ देकर चली गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब ये चीजें आम हो जाए इला कुतुरत इनकी वल खबरु शराब वल मैसर जुगा। अब देखो कहते मौसम हमें कहा जुगा लम्बा जाए तो आज है ना आईपीएल चले ना आईपीएल जब मैच चले तो एना जो लौटा जे छे ना तो क्या चल आप गेंद ना ऊपर 500 में से छक्को के चौको तो ये क्या हुआ बोलो दो से जुगा तो सत्ता तो हो बुरा लगेगा नाश्ते में 2 रोटी ज्यादा खा लेना लेकिन समाज की बुराई नहीं है ये दुखती नस पर मैंने हाथ रखा है बुरा मत लगाना मैं आपका भाई हूं मैं लंदन में जाना चाहता हूँ आप सबको भी लंदन बोलो भाई लेके जाना चाहता हूँ इंशाअल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब ये 4 चीजें आम हो जाए वज़ीना अब जीना गाली तो देखो सगा बाप सगी बेटी से जीना करना अखबारों में वाकयात नहीं पढ़ते सगा भाई अपनी बहन से रिश्ता बनाया करो चाहे गैर है लेकिन बोलो हुआ कि नहीं हुआ। इसलिए मैं अपने बयानों में कहता हूं जो अपनी लड़कियों को शॉर्ट लिबास लाकर देते गुनहगार हो
और याद रखो सगी बेटी की पिल्ली को देखना, ये पिल्ली को, ये गोश को देखना, सगे बाप को देखना भी हराम है। सगे बाप को, सगे बाप को, तो बोलो भाई, तो बोलो कहाँ है। सगे बाप को भी अपनी बेटी की पिल्ली को देखना हराम है, गुना है। और बाप भी बोलो भाई कैपड़िया ला कर पहनाते हैं, अरे बेटा पेड़ वो फैशन वाले लागे थे, वो नाइस लागे, क्या कहते हैं वो नाइस लागे। वाह भाई वाह, वो नाइस कैसे निकलेगी वो बाद में पता चलेगा, वो क्यूट लागे। क्या क्या अल्फाज इस्तेमाल, टी शर्ट लाकर पहनाते, कैपड़िया लाकर पहनाते। और आजकल हमारी माँ बहने भी सुन रही है तो सुना देता हूँ, अंदर कैपड़िया और टी शर्ट पहना होगा और ऊपर क्या चला दिया बोलो जोर से, हरम शरीफ का बुरखा चला दिया, और समझते हम भारत के इमाम बन गए। लेकिन मेरी जमीन खत्म नहीं होगी, मेरा समंदर दुनिया से बड़ा समंदर है, आसमान दुनिया से बड़ा है, और एक सितारा इतना बड़ा है उसमें 11 दुनिया आ जाए, इतना एक बड़ा सितारा है। ये दुनिया कई दुनिया उसमें समा जाए, इतना बड़ा बोलो भाई एक सितारा। वो चांद कितना बड़ा है, कई दुनिया और कई सितारे उसमें समा जाए, इतना बड़ा चांद है। और आज का लोग कहते हैं, साइंस वाले कहते हैं कि हम चांद पर जाकर आए, अरे गधे लोग, चांद तो बहुत ऊंचे है, बादल बोलो भाई, बादल नीचे हैं और चांद तो बड़ा ऊपर है। आज तक किसी की बोलो भाई इतनी अल्लाह ने उम्र ही नहीं दी कि वो चांद पर जाए। सही हदीस बुखारी की, जमीन से लेकर पहले आसमान पर जाना हो तो 500 बरस होने चाहिए, कितने बोलो जोर से, 6 कोई ना पाए 500 बरस। हाँ तो सेंचुरी मावना भाबा पड़े, 50 मावना भाबा पड़े, तो अगर 500 बरस कौन जीवन। तो ये जमीन से लेकर पहले आसमान तक कितने बरस की मुसाफरी, बुखारी की हदीस है 500 बरस होने चाहिए। और आज अमेरिका वालों ने पिक्चर बना दिया और हमने बोलो मान भी लिया। अब मैं उनको दलील देता हूँ, सुनो उनकी किताब से दलील देता हूँ। ब्लिन किंटन एक माई लाइफ किताब लिखते हैं, 256 के सफे पे लिखते हैं कि भाई लोग ने दुनिया को धोखा देने के लिए कई करोड़ों डॉलर घपला किया उन्होंने, और ये पिक्चर बनाया। साइंस वाले कहते हैं कि हम जाएंगे इससे नाक कटे, इसलिए अमेरिका वालों ने पहले पिक्चर बनाया कि हम चांद पर जाकर आ गए। अगर ब्लिन किंटन लिखता है कि भाई तुम खुद यूं कहते हो, देखो दलील कितनी जोरदार भी है। ब्लिन किंटन उनकी किताब माई लाइफ में 256 के सफे में लिखते हैं कि तुम खुद बेवकूफ लोग यूं कहते हो कि चांद पर हवा, अरे बोलो जोर से, चांद पर हवा नहीं, तुम खुद यहां से ऑक्सीजन लेकर गए और तुम वहां जाकर अमेरिका का झंडा लहराते हो, वहां हवा ही नहीं तो तुम्हारा झंडा लहरा कैसे। पर हम बेवकूफ भी बने, हम तो ना दुनिया को जानते हैं ना बोलो भाई दीन को जानते, ना कुरान और हदीस से कोड़े, ना दुनिया की किताबों से कोड़े हो। बस अच्छा खाओ, अच्छा पियो, अच्छा कपड़ा पहनो, अच्छे से अच्छी गाड़ी इस्तेमाल करो, स्मार्ट मोबाइल इस्तेमाल करो, हम समझते हैं लॉयल फैमिली के लोग हैं, हो गया चलो, और दुनिया से जी कर मर गए। कुरान पढ़ो, ना दुनिया पढ़ती है आज मेरी मुसलमान कौम, ना दुनिया को हासिल करती है, ना दीन को हासिल करती है। मोदी साहब अभी आए अमेरिका से, कितने मुल्क से सफर करके आए, तो सबसे पहले उन्होंने यही भाषण दिया कि मुसलमान कौम पस्ता कौम है, उनके पास दीन नहीं है। तुम क्या समझते हो, अब मैं उस पर ज्यादा बोलने जाऊंगा तो मुसलमानों 12 इस पे ही बच जाएंगे। आज हमारी कौम में न दीन है न बोलो भाई दुनिया, न दुनिया को जान न दीन को जान, हमसे ज्यादा हमारा दीन यहूदी जानता है, हमसे ज्यादा हमारा दीन ईसाई जानता है, हमसे हमारा दीन पादरी लोग साधु लोग जानते हैं, लेकिन हमें अल्लाह हमें कुरान में क्या कहता है बोलो हमें पता। 50 साल के हो गए, 60 साल के हो गए, 70 साल के हो गए, लेकिन अल्लाह सूरह फातिहा में क्या कहता है, मौसब ये तो मौसब ने खबर मने क्या, मौसब ठेका लेके बैठे इस पर, ये कुरान मौसब ही लेके समझेंगे। कुरान तो सबके लिए उतरा, कुरान तमाम ईमान वालों के लिए रहबरी कर रहा है, सिर्फ उलमा के लिए नहीं,
हाँ उलमा आपको कुरान समझाएंगे, उनकी सोहबत में रहकर कुरान को सीखो, बुरा ना लगाना। ये तो पहली मुलाकात है, तो अभी इतना ही जलाल में आया हूं, दूसरी मुलाकात पर इससे ज्यादा तवा तेज होगा इंशाल्लाह। तो अजीजों मेरे प्यारों, जो अल्लाह का नेक बंदा होगा, जो अल्लाह की नेक बंदी होगी, मौत के बाद उसको कहा जाएगा तो किसकी दीन सो जा, दुल्हन की दीन। और जब कयामत का दिन आएगा, और अल्लाह कयामत का दिन लाएगा बहुत जल्द, जब दुनिया में क्या आम हो जाए, झूठ। जब इंसान झूठ बोलता है तो समझता है मैंने बहुत बड़ा काम किया, बेवकूफ बनाता है, अने टोपी अने पेड़ावी अने टोपी, और साहब बहुत एक नंबर हूं मैं तो उसमें, मेरी बात नहीं हो रही। अब इंसान झूठ बोलता है उसमें फखर करता है, वाह ना का मैं कारवा चाहता था। शायर क्या कहता है, वाए वाए नाकामी करवा जता रहा, वाए नाकामी करवा जता रहा, करवा के दिल से एहसास गुना जता रहा। जब इंसान गुना करता है उसको गुना ही नहीं समझता है, अब गुना ही नहीं समझता है तो बोलो क्या करेगा, उस पर फखर करेगा, जो आपका झूठ कोई नहीं है। अब अल्लाह झूठ बोला फखर समझता है, कुरान क्या कहता है, कुरान कहता है अला लअनतुल्लाह अलल काज़िबीन, झूठ बोलने वाले पर अल्लाह की फिटकार है। और मैं समझता हूं कामयाब हो गया, उधर अल्लाह कह रहा है फिटकार है, तेरे पर लानत है, तेरे पर नहुसत उतर रही है, और मैं समझता हूं बोलो अब बताओ अल्लाह का कलाम सच्चा या हम सच्चे, बोलो जोर से मिलकर अल्लाह का कलाम। इदा कसुरतिल किर्ब वल खमर वल मैसिर, शराब आम हो जाए। देखो हमारी औलादे एमडी पी रही है, हमारी औलादे एमडी पी रही है, 12 12 15 15 20 20 साल के लौटे आज एमडी पी रहे शराब के नोशे, बियर हो। इसलिए हदीस में उलमा से पूछो, यहां बैठे मुझसे बड़े बड़े उलमा, पूछो कयामत से पहले पहले शराब के नाम को बदल बदल कर पिया जाएगा। मतलब आ तो हुक्को छे, हुक्को इनो फेवर अलग छे, आ स्ट्रॉबेरी छे ना पाइनएप्पल छे ना आ ये छे ना आ ये छे, हो रहा है कि नहीं हो रहा। और तो हम भी कहते हैं हा बेटा हा बराबर खींच बराबर खींच, अब वो खींचेंगे, अभी वो जमाने के आलम में तू बुड्ढा होगा तो तुझे खींचेगा लकड़ी के साथ, फिर कह गए अल्लाह हमारी औलाद तो बर्बाद हो गई। अरे जब बर्बाद हो रही थी वो आंखों से देख रहा था, अल्लाह की नाफरमानी आंखों से देख रहा था, कहता है खींच खींच, अब तेरे पर खींची जा रही है, अब तू बर्दाश्त कर इसको। अब बापू के पास जाकर साहब तालीम बना, लेकिन बोलो बोलो वो नाफरमान थे, सबसे पहले नाफरमान तो तू बना अल्लाह का, तो तेरी औलाद को अल्लाह ने तेरे ऊपर मुसल्लत की है। कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया इन्नमा अमवालुकुम वाउलादुकुम फितना, अल्लाह ने तुम्हारी औलाद को माल को तुम्हारे लिए क्या बनाया है, फितना बनाया। इन्हीं औलादों की तरबियत नहीं करेगी और इन्हीं औलादों को नींद नहीं पढ़ाया, इन्हीं औलादों को कुरान और हदीस से दूर रखा, तो याद रखना ये औलाद मेरे लिए और आपके लिए बवाल बन जाएगी, बवाल बनेगी। और ये वाकियात हम हर जगह गली गली गांव गांव शहर शहर घूमते हैं, हमें लोग बतलाते हैं मौत साहब हमारे औलादों के लिए दुआ करो, बूढ़े हो गए उनकी कमर टेढ़ी हो गई, हमारे हाथ पकड़ के रोते मौत साहब हमारा कोयला होगा दुआ करो दुआ। जब औलाद नाफरमान हो जाती है सबसे बड़ा अजाब माँ बाप पर वहीं से शुरू हो जाता है। अल्लाह मेरी और आपके औलादों को नेक बनाए, बोलो अल्लाह हमारे औलादों को हमारी आंखों की ठंडक बनाए। देखो मुसलमानों 2.5 लाख लड़कियों ने ईमान छोड़कर गैरों के हाथ में हाथ दे, मैं आज से नहीं 2 साल से बोल रहा हूं, 2 साल से चिल्ला रहा हूं अपनी कौम के अंदर से कि अपने औलादों को दीन पढ़ाओ, एजुकेशन एजुकेशन एजुकेशन, इतना एजुकेशन दिया, वो तरक के पीछे लगाया बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, वो नहीं दिखाता बेटी पढ़ाओ बेटी पटाओ, उसका माना ये लिखा हुआ था। अरे अजीजों मेरे प्यारो, अभी भी हमने नींद की आंखें नहीं खोली, हमने अभी भी इत्मीनान वाली नींद की आंखें नहीं सूंघी,
यही हमने रवैये इख्तियार करते रहे, यही ऐशो आराम करते रहे, हमारी औलादों पर हमने ध्यान और तवज्जो नहीं दी। इन्हीं औलादों को अल्लाह के पास क्या मुंह दिखाएंगे? कल याद रखो मेरा औलाद, डेढ़ दो लाख लड़कियों ने ईमान छोड़ दिया। इसलिए मैंने अभी मैं गाड़ी में आ रहा था, मुझे मौलाना ने फोटो बताया कि मौलाना देखो अपने वाली लड़की गैरों के साथ चली गई, दोनों फोटो है मेरे पास। मैंने कहा अभी मौलवी का रिश्ता जाते तो कि मौसम आ तो मौसम छे दारी वालों छे हूं के बोलो जोर दी मौसम छे इना टे कौन शादी करे। मैंने खुद 62 लड़कियां देखी थी शादी के लिए, कितनी बोलो भाई मोल साहब आटो मोल साहब छे 4000 रुपया में हूं घर चलाऊंगा। मैं अपने खुद का वाक्य बतला, मैं लोगों की बात क्यों बतलाऊ, झूठ भी हो सकती है लेकिन ये आपके सामने बैठा। 62 लड़कियां मैंने देखी थी, 62 बस सब मैंने कहा तो अजब पगड़ मैं ये हूं कहे नहीं मणिपुरी ने हूं कहवा भाई। अब शादी के बाद दो बच्चे का बाप हो गया तब रिश्तेदार तब मतलब तुम्हारी शादी थी ये मरी कोई नहीं छे को ढे बोलनो बाप छुए बैठे लोग जब चाहिए थी तब तो भी नहीं देखते हैं। मेरे वालिदा मोहतरमा को अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे, मेरी जो सासू मां है मेरे को अभी तक पगार भी नहीं पूछा। मेरी शादी वांकानेर में हुई है, मेरा फूफी साथ मेरी फूफी यहां थी वांकानेर में बारदोली वांकानेर, मेरी ससुराल यहां है। मेरी वालिदा मोहतरमा मेरी सास ने आज तक मेरा पगार नहीं पूछा कि मौसा तुम्हारो पगार कितना। उन्होंने मुझे एक लफ्ज पर बेटी थी, कौन से लफ्ज पर? मैं जब लड़की देखने के लिए गया तो घर में एंटर होते वक्त अस्सलामु अलैकुम करके दाखिल हुआ। क्या मेरी सासू मां ने कहा कि इतने सारे लड़के देखने आए किसी ने सलाम नहीं किया, आप मौसा से सलाम करो हमारी बोली हमने आप ही दे दी, सिर्फ सलाम करो। सलाम पर मुझे बीवी मिली है। आज तो करोड़ रुपए देने के बाद भी मौलवियों को रुपए बोलो भाई बीवी नहीं देते। जो खाना मौलवी खिलाएगा, जो ऐशो आराम मौलवी देगा, जो गुमाना मौलवी करेगा, दूसरा नहीं। आज गैरों के हाथ में हाथ देकर हमारी बड़ी बेटियां हाथ मुसलमानों, मेरी मां बहनें भी सुन रही है उन तक बात पहुंच रही है मेरी। आज मुसलमानों चंद चंद टके के लिए, चंद रुपयों के लिए ईमान को बेचकर गैरों के हाथ में हाथ देना गवारा समझती है तो मौलवियों के हाथ में हाथ देना क्या गुनाह समझते हो? देना चाहिए, तुम्हारी बेटी की आखिरत भी बनेगी और बोलो भाई दुनिया भी बनेगी। गैरों के हाथ में भाग जाती है। 2 लाख लड़कियां ईमान वाली ईमान छोड़कर गैरों के हाथ में हाथ देकर चली गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब ये चीजें आम हो जाए इला कबूरत इनकी वल खमरु शराब वल मैसिर जुगा। अब देखो कहते मौसा हमें कहा जुगा लम्मा जाए तो आज ना आईपीएल चले ना आईपीएल जब मैच चले तो एरा जे लौटा जे छे ना तो क्या चल आप गेम ना ऊपर 500 में से छक्को के चौक तो ये क्या हुआ बोलो दूर से जुगा तो सत्ता को हुआ बुरा लगेगा नाश्ते में 2 रोटी ज्यादा खा लेंगे लेकिन समाज की बुराई नहीं है। ये दुखती नस पर मैंने हाथ रखा है, बुरा मत लगाना मैं आपका भाई हूं। मैं जन्नत में जाना चाहता हूँ, आप सबको भी जन्नत बोलो भाई लेके जाना चाहता हूँ इंशाअल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब ये 4 चीजें आम हो जाए वो जीना। अब जीना गाली तो देखो सगा बाप सगी बेटी से जीना करता अखबारों में वाकयात नहीं पढ़ते। सगा भाई अपनी बहन से रिश्ता बनाया पढ़ने चाहे गैर है लेकिन बोलो हुआ कि नहीं हुआ। इसलिए मैं अपने बयानों में कहता हूं जो अपनी लड़कियों को शॉर्ट लिबास लाकर देते हैं गुनेगार हो। और याद रखो सगी बेटी की पिल्ली को देखना, ये पिल्ली को ये गोश को देखना, सगे बाप को देखना भी हराम है। सगे बाप को तो बोलो भाई तो बोलो कहां है। सगे बाप को भी अपनी बेटी की पिल्ली को देखना हराम है, गुना है।
और बाप भी बोलो भाई कैपड़िया ला कर पहनाते हैं, बेटा पहन वो फैशन वाले लागे थे, वो नाइस लागे, क्या कहते हैं वो नाइस लागे, वाह भाई वाह, वो नाइस कैसे निकलेगी वो बाद में पता चलेगा, वो क्यूट लागे, क्या क्या अल्फाज इसके बाद, टी शर्ट लाकर पहनाते, कैपड़िया लाकर पहनाते। और आजकल हमारी माँ बहने भी सुन रही है तो सुना देता हूं, अंदर कैपड़िया और टी शर्ट पहना होगा और ऊपर क्या चला दिया बोलो जोर से, हरम शरीफ का बुर्का चला दिया, और समझते हम हरम के इमाम बन गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा बयान आपको कभी सुनने को नहीं मिलेगा, सुन लो आज, फिर मुलाकात हो या ना हो सुन लो, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा, जो जिस कौम की मुशाबिहत इख्तियार करेगा कल कयामत के दिन उसके साथ उठाया जाएगा। आज देखो ना, मर्दों के लिबास औरतें पहन रही है और औरतों के लिबास पहन रही कि नहीं पहन रही। अब औरतों को कहा गया कि तुम्हारी सलवार तुम्हारी टखनों से नीचे रखो, और मर्दों को कहा गया कि बोलो भाई ऊपर रखो। आज बोलो भाई जींस की पैंटलून कहां जाएगी हमारी, पूरा मोहल्ला साफ करते हुए जाएगी सुन्नत के खिलाफ। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया जिसने तकब्बुर की नीयत से ये पायजामा या सलवार या लुंगी या पैंट तो टखनों से नीचे लटकाई, अल्लाह उसको जहन्नम में डालेगा। मैं नहीं कह रहा, अल्लाह का रसूल कह रहा। और औरतों को कहा तुम्हारी सलवार तुम्हारी कमीज तुम्हारा दुपट्टा कहां रखो बोलो जोर से, टखनों से। लेकिन आजकल की औरतें पिल्लियां दिखाती, हो रहा है कि नहीं हो रहा बोलो जोर से, मैंने जो जो बतलाया मेरे और आपकी आंखों के सामने है कि नहीं। अल्लाह आजकल के जुब्बे भी ऐसे आए कि हरम शरीफ के इमाम भी शर्मा जाए कि आप पोड़ी छे कि पोड़ो छे, क्योंकि यहां की बोलो आस्तीने अलग, यहां का पीछे का शोल्डर अलग, फरन अलग, बैक अलग, कॉलर अलग, क्या मूर्ख बेरी ने आप पीछे कि भाई झब्बो बेरी ने आउटो छे, ऐसे ऐसे झुब्बे निकले। इस्लामी लिबास के भी मजाक उड़ाई जाती है। आया देखो भी आएगा कश्मीरी फिल्म आ रहा है, अखबारों में आ गया है, ऐसे वाकयात तीन तलाक और आईसीसी में का कायदा सबके लिए एक कायदा हो जाएगा, वो आ रहा है। ये हालात क्यों आ रहे हैं, ये हमारे गुनाहों की सजा है, ये हमारी करबला है। करबला में उन्होंने इस्लाम पर जान दे दी लेकिन गलत का बोलो साथ, इमाम हुसैन ने जालिम का साथ नहीं दिया, गर्दन कटाना तो गवारा समझ लिया लेकिन अपने ईमान में जर्रा बराबर राई के दाने के बराबर भी बोलो भाई खटक आने नहीं। और हमको दीन समझाते हैं कि भाई समाज में ये चल रहा है, हमारी औलादों को बचाओ, हमारी माँ बहनों को बचाओ, हमारी माँ बहनों को पर्दों में लाओ, हमारी औलादों को दीन पढ़ाओ, क्यों मौसा तमोने समझ नहीं पड़े जमाना चाहिए, क्या कहते हैं बोलो जोर से, लेटेस्ट जमाना चाहिए। और लेटेस्ट जमाने में लेटेस्ट फितने आए थे और ऐसे लेटेस्ट फितने आए कि मैं भी कमजोर हो गया बोलो भाई और आप भी। और लेटेस्ट जमाने में जो कदम रखा तो वो उड़ना शुरू कर देते, और ऐसा उड़ना शुरू करते हैं ऐसी परवाज हो जाती है, ना भाई को देखते ना बाप को देखते ना खानदान को देखते किसी को भी देखते, बस ये समझते मैं ऐशो आराम किस में। अजीजों मेरे प्यारो, आज मेरी मुसलमान कौम की यही हालत है। जब ये चार चीजें आम हो जाए, इदा कफुरा दिल के मसनद अहमद की रिवायत, इदा कफुरा दिल के वल खमरु बल मैसिर वज़िना, ये चार चीजें आम हो जाए। अल्लाह के रसूल ने कहा वबादहा सनवातुस ज़लज़ला, 2002 से जलजले शुरू हुए हैं, दिन ब दिन जलजले बढ़ रहे हैं, बोलो भाई कम होने का नाम कितने जलजले, क्या कहते हैं मौसा बाबरा का भरूगा। और जब जलजला आता है तो मस्जिदें फुल हो जाती है, हालात आते तो मस्जिदें फुल हो जाती, जैसे ही नॉर्मल हुआ मस्जिदें अल्लाह को कहता था अब जो पाछी मुसीबत आए तेरे अल्लाह।
हम तो लोगों से तो चालाकियां करते लेकिन अल्लाह से भी चालाकियां करना शुरू कर दिया हमने। वबादहा सनवात जलाजिल, जलजलों का साल शुरू हो जाए। 2002 से शुरू हुआ, मैं 2008 से बोल रहा हूं, मौली खलील दीवा 2004 से बेचारे लोग हैं। लोग कहते हैं कयामत वाला मसला नहीं है, हालांकि वो तमाम को बताते हैं कि दुनिया के हालात कैसे हैं और हम किस मोड़ पर चल रहे हैं। अब ये दुनिया टूटने वाली है, ये दुनिया खत्म होने वाली है, ये सातों जमीन और सातों आसमान आम के पलकाले में अल्लाह तोड़ रखे। मेरे लिए मुसलमानों मस्जिद तोड़ना हो, शहीद करना हो, बड़ा खपाना पड़ेगा, बड़ी मशीनरी लानी पड़ेगी, लेकिन अल्लाह कहता है ये सातों जमीन और सातों आसमान को तोड़ना है। तुम कांच के आईने में देखो कितनी देर लगती है, बस इतनी ही देर में सातों जमीन और सातों आसमान को तोड़ना है। कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया वमा अमरु सआति इल्ला कलमहिम बिल बसर अव हुवा अक्रब, आंख के पलकारे में सातों जमीन और सातों आसमान को लपेट कर फेंक देना। कितने ताकत का मालिक है वो। अल्लाह को पहचानो, अल्लाह कौन है? अल्लाह अल्लाह है, सर झुकाना ही तो बंदगी है। अल्लाह अल्लाह है, सर झुकाना ही बंदगी है। जो ला कहा वो ला हुआ, वो ला भी उसमें ला हुआ, जिस ला हुआ कुल ला हुआ, फिर क्या हुआ, फिर अल्लाह हुआ, कोई बाकी नहीं रहेगा। शुरू में अल्लाह, आखिर में भी अल्लाह, सब चीजें बना कुल्लु मन अलैहा, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ, वो एक जात है जो हमेशा से है और हमेशा रहे। अजीज मेरे प्यारो, जब जलजले के साल शुरू हो जाए, इसलिए कुरान पाक आप उठाओ, 30वां पारा सूरह फजर, जहां से दूसरा रुकू शुरू होता है उठाओ। अल्लाह कुरान में कहता है जब कयामत करीब आएगी उस वक्त हम जमीनों पे झटके पे झटका देंगे। कल्ला इदा दुक्कतिल अर्दु दक्कन दक्का, झटके पे झटका, झटके पे झटका, झटके पे झटका। कुरान में सब लिखा है, पढ़ना कौन है? अब 2002 से अल्लाह झटके मार रहा है जमीन को, 2023 आ रहा है, कितने झटके मारे, दक्कन दक्का दक्कन दक्का। वजा रब्बुका वल मलकु सफ्फन सफ्फा, आएगी सब के सब फरिश्तों की। वजा रब्बुका वल मलकु सफ्फन सफ्फा, वजिया यौमैदिन बिजहन्नम, जहन्नम को भी लाया जाएगा, सबको हवे किया जाएगा। वो दिन का तसव्वुर करो, उस दिन को याद करो कि उस दिन मेरा और आपका क्या हाल हो। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, अल्लाह के रसूल कल कयामत का दिन होगा, किसी के बदन पर कपड़ा नहीं होगा, किसी के बदन में कपड़ा नहीं होगा और किसी के पांव में जूतियां नहीं होगी। तो क्या अल्लाह के रसूल एक दूसरे को देखकर शर्म नहीं आएगी? बुखारी और मुस्लिम की रिवायत, मुत्तफ़क़ुन रिवायत, हुफ़ातन बरातन गुल्फ़ या रसूल अल्लाह, हुफ़ातन औरातन गुल्लन कुल्दा या रसूल अल्लाह, अर्रिजाल वन्निसा जमीयन यंदुरु बादुहुम इला बाद, फ़काला या आयशतु अल अम्रु अशद्दु मिन अन अन यंदुरु बादुहुम इला बाद। आयशा, वो कयामत का होलनाक मैदान इतना गर्म और अल्लाह इतना गुस्से में होगा, अल्लाह इतना जदाल में होगा कि एक मुसलमान, एक इंसान दूसरे इंसान को देखने की फुर्सत नहीं होगी। अल्लाह का गुस्सा कैसे ठंडा होगा कयामत के दिन? अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि कल कयामत की अल्लाह ताला बड़ा जलाल में, बड़े गुस्से के आलम में होंगे। अल्लाह के सामने अबू बकर सिद्दीक का नाम अमाल पेश किया जाएगा, अल्लाह का गुस्सा ठंडा हो जाएगा। खैर अजीजों, मुसलमानों, बातों में से बातें निकल रही, ऐसा तो नहीं कि आज के बहन में सब कुछ कह दू, वापिस तो वापिस बुलाएंगे वो भी।
तब दूसरी बातें सुनेंगे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया तूफान समंदरी तूफान। कलीमे रात 12 एक बजे कुरान और साइंस की किताब पर रहा था कि अल्लाह ताला ने पानी के मोज को 20 घंटे पहले पानी को पता होता है कि हवा का तूफान आने का। और आप समंदरी इलाकों में रहते हो तो कभी जाओ दरिया के किनारे, दरिया का ऊपर का पानी गर्म होता है, नीचे का पानी ठंडा होता है। क्यों? तो यहां लिखा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और आज साइंस वाले ने उस पर रिसर्च किया कि भाई दरिया का पानी ऊपर का क्यों गर्म, नीचे का क्यों ठंडा। तो ये हवा का ऑक्सीजन दरिया का ऊपर का पानी लेता है और दरिया की मखलूकात को वो ऑक्सीजन पहुंचाता है पानी। ये है अल्लाह की कुदरत। मैं हूं आप क्या जानते हैं, हम तो सिर्फ मच्छियां खाने में पड़े हैं कि भाई मच्छियां तो जाओगे कल कयामत के दिन अल्लाह ताला जन्नत में सबसे पहले एंट्री होगी तो हमें सबसे पहले नाश्ता कराएगा मच्छियों के कबाब। क्या बोलो जोर से, मच्छियों के कबाब। कभी देखे मच्छियों के भजिए तो देखे होंगे लेकिन कबाब भी देखो। जन्नत में जाने के बाद सबसे पहला नाश्ता क्या होगा ईमान वालों के लिए? अब कभी जन्नत का बयान सुनाऊंगा इंशाल्लाह। बोलो बोलो इंशाल्लाह। एक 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 हदीस सुना देता जन्नत के अंदर इंशाल्लाह जाएंगे। बोलो इंशाल्लाह। जब जन्नत के गेट पर आएंगे ना अल्लाह कहेगा जल्दी जल्दी दरवाजा बंद कर दियो। हम सबके कलेजे मुड़ पाएंगे अल्लाह अभी मजाक तो न करिए। जन्नत का दरवाजा पर भी बोला है उन्होंने, जन्नत का दरवाजा पर भी अल्लाह ऐसा है। अल्लाह खुदा से मौला में से आवाज देगा मेरे बंदो तुम दुनिया के अंदर किसी के घर मकान पर मेहमान जाते थे तो सबसे पहले क्या बजाते थे? बेल बजाते थे, सलाम करते थे। आज तुम मेरी जन्नत में आने वाले हो। सूरह यासीन शरीफ में अल्लाह ने फरमाया आज मेरी जन्नत में आने से पहले मैं तुम्हें खुद सलाम करूंगा। कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम। तुम्हारा अल्लाह तुम्हें सलाम। आज तो कोई मिनिस्टर सलाम करता है खबर छाती फूल जाती है, हमारी चाल बदल जाती है, एक्शन बदल जाती है, बोल के अल्फाज बदल जाते हैं। भाई मिनिस्टर ने मेरे साथ बात किया तो जो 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 अपना काम ना सरपन्न वाला बनो लगते तो मुझे जन्नत में जाएगा। वो अल्लाह कहेगा तमाम बादशाहों का बादशाह अलैहिस्सल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन। तमाम बादशाहों का बादशाह ये कह रहा आओ मेरे बंदो जन्नत में तुम्हारा इस्तकबाल मेरे सलाम से किया जाएगा। बताओ कैसा मंजर हो। अब जन्नत के अंदर एंट्री कितनी अच्छी होगी। अब उसको सुनेंगे ना तो फिर आप कहेंगे मौसा फजर तक बयान करो। मैंने यहाँ कहीं मैंने हूर पे बयान किया 1.5 घंटे तक हूर पे बयान किया। अब मैंने ये बयान करके आगे वो हदीस चल बसी कैसे मैं तो बातों में से बात निकल आती है। तो मैंने ये कहा कि जन्नती जन्नत में जाएगा तो ये कुर्सियां नहीं होगी वहां मसेड़ियां होगी और मसेड़ियों पर बैठेगा 70 बरस तक वो हूर को देखता रहेगा। यू देखता रहेगा यूं देखता रहेगा। बातों में से बात निकल गई और मैं आगे निकल गया और ये हदीस अधूरी छोड़ दी। 70-75 साल के बूढ़े हैं और साहब खाली जुआ मुझे के अगर भी बैठ रहे हैं। सब होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जन्नत की रूह को कभी थूक नहीं आता लेकिन एक मर्तबा थूक आ जाए। क्या कहा अल्लाह के रसूल ने? एक मर्तबा थूक आ जाए और दुनिया के सातों समंदर में एक मर्तबा थूक दे सातों समंदर शहद से ज्यादा मीठे हो जाए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जन्नत की रूह का एक कोना एक मिनट का और जन्नत में से और आसमान दुनिया में से यूं कर कर दिखा दे उसके सामने सूरज फीका पड़ जाएगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जन्नत की रूह का तुम चेहरा देखेंगे। आज तक बीवी का चेहरा देखते कहते अरे तू हिंदी रहे यार अगर तू जो की भी ना है ना इंसान का दिल भर जाता है लेकिन जन्नत के हरूर का चेहरा देखेंगे देखो तो कैसे सबके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। माशाल्लाह।
बोलो इंशाल्लाह हमारी बीवियां हैं, बोलो बोलो जोर से इंशाल्लाह। और ईद क्या है? काम फायल मकनून सर रहमान को बोलो। अल्लाह के रसूल फरमा जन्नत की हुरूर का चेहरा अल्लाह ने ऐसा बनाया है जब तुम उसके चेहरे को देखोगे उसके चेहरे में तुम्हारा चेहरा नजर आएगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जन्नत की हुरूरों की सरदार मेरी और आपकी बीवी होगी, क्योंकि अल्लाह आप मुसीबत का भाषा तक बना रहा हूं। अहिया भी कचकच, ऊपर भी कचकच, आटले भी मोच रहा हूं, ऊपर भी मोच रहा हूं, आओ के वो माथा पूछे यार। हम लोग जन्नत का नजारा करेंगे, देखेंगे हाँ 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 बहुत दूर है माशाल्लाह, 70,000 इधर, 70,000 इधर, 70,000 आगे, 70,000 पीछे, 280,000 होर के बीच में मैं और आप दूल्हा चलेंगे। बताओ मेरी और आपकी छाप क्या होगी? शमाइले तिर्मिजी पढ़ो ना, कौन नहीं पढ़ता शमाइले तिर्मिजी पढ़ो। अल्लाह ने तो आते नहीं दुनिया के अंदर फैलने लगा के पौधे लगाकर इंसान अपना चेहरा बनाता है मौसम खूबसूरत, हालांकि उसको अल्लाह ताला ने खूबसूरत ही बनाया होता है, लेकिन खुद का चेहरा खुद को पसंद पिजामा चेहरा हल लगे। तो अल्लाह ताला ने पता है अल्लाह को अपनी फितरत पता है, मेरी और आपकी फितरत अल्लाह को पता है। अल्लाह ने जन्नत के अंदर एक बाजारी मॉडल का बनाया, कौन सा बोलो भाई मॉडल? कि भाई हाँ ये मॉडल अच्छा है, बस तुमने दिल में इरादा किया वो मॉडल तुम्हारे चेहरे पे आकर फिट हो जाएगा। खैर अब जाकर जन्नत पर सुनो, मुझे तो कर्बला पे मारना है आप लोगों को, फिर सुनेंगे इंशाल्लाह, बोलो इंशाल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ये जब चार चीजें आम हो जाए वबादहा सनवातुस सलाजिल व तूफानुल बिहार व तुलूउश शम्स मिन मगरिबिहा, सब को अलर्ट किया गया था हवाई तूफान में, समंदरी तूफान था, तो अब इधर से सूरज निकलेगा, जिधर से मुसलमानों निकल कर इधर डूबता है गुरूब होता है इधर से निकलेगा, तमाम इंसान ईमान वाले देख लेंगे कि हाँ इधर से सूरज निकल गया। मिश्कात में है, सही हदीस में है कि सूरज एक ही मर्तबा निकलेगा, कितनी मर्तबा? एक मर्तबा निकलेगा, वापस उसका जो रूटिंग है वापस वो उसी रूटिंग से वो शुरू हो जाएगा, उसके बाद भी 40 बरस दुनिया चलेगी। फिर कहेंगे हमारी कहमत अपनी हुकूमत आवा नीचे बची, के जो कहते ना जब समझाते तो क्या मसल अपनी हुकूमत में कुछ बची, 40 बरस अपनी हुकूमत आने वाली है। अजीजों मेरे प्यारो, इधर से देखने के बाद अब कोई तौबा करे तो बोलो काबिले कबूल, कोई ईमान लाए ईमान काबिले कबूल, देखने के बाद तो गैर भी ईमान लाता है, हम तो बगैर देखे बोलो भाई अल्लाह पर ईमान लाए, नबी को देखा ईमान लाए, कुरान को उतरते देखा ईमान लाए, सहाबा को देखा ईमान लाए, किताबों को देखा ईमान लाए, आसमानी तमाम की तो किताबों पर ईमान लाए, मौत को देखी, मौत के बाद उठाए जाने पर देखा नहीं देखा इस पर ईमान लाए। आमंतु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल कद्र खैरिहि व शर्रिहि मिन अल्लाहि तआला वल बाथि बादल मौत, इन तमाम चीजों पर ईमान लाना जरूरी है, फर्ज ऐन है। अगर ईमान उसमें थोड़ा सा भी कचास रही तो बोलो भाई ईमान कबूल और पूरा हुआ नहीं। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अब मेरे अब्बा आदम अलैहि सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने पुतला बनाया और 40 बरस तक ऐसा ही रखा, उनके अंदर रूह डाली और रूह डालने के बाद अब्बा आदम अलैहि सलातु वस्सलाम को सातों आसमानों की सैर कराई, सातों जमीनों की सैर कराई, जन्नत के बाला खाना, जन्नत की हुरों की, जन्नत के फरिश्तों को दिखाया गया। अब वहां देखकर अब्बा आदम ने क्या क्या देखा वो रबीउल अव्वल में मुलाकात करेंगे इंशाल्लाह। किस में मुलाकात करेंगे बोलो भाई? रबीउल अव्वल में सीरत पर बात करूंगा, उस पर मदारिज नबूवत में क्या लिखा है उस पर बात करेंगे। अब अब्बा आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में रहने लगे, अब रह रहे अब जन्नत में बोलो भाई इतनी बड़ी जन्नत, अकेले हैं, दिल लगा? अब मुझे भी कह दे कि मौसम तुमको नानी दमदन के अंदर एक बंगला देते हैं फ्लैट, वो भी दरिया के किनारे, तुमको यहाँ रहने का, जहां जाना हो यहां से बयान करने जाने का, लेकिन अकेले रहने का, बीवी को लाने का, बच्चों को लाने का, तुम्हें रहूंगा
तने सलामत तड़ो बंदो तड़ो फ्लैट तने आए पो मुझे नहीं छोड़ तो अल्लाह के रसूल अब्बा आदम अलैहि सलातो सलाम भी जन्नत में अकेले रहने लगे। अब दिल उठाने लगा, अल्लाह ने उनको नींद दी। क्या दी बोलो भाई? नींद का झोंका। जन्नत में नींद नहीं है, जन्नत में नींद नहीं आएगी। हाँ, बदबूदार, पसीना भी नहीं आएगा, पखाना भी नहीं आएगा, पेशाब भी नहीं आएगा। तो कहे इतना खाने तो जाएगा क्या? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया एक खुशबूदार डकार लेंगे मुश्किल, तमाम खाना हजम हो जाए। और जन्नत के पूरा बयान सुनाऊंगा इंशाल्लाह। बोलो इंशाल्लाह। अब अब्बा आदम अलैहिस्सलाम अकेले रहने लगे। अब अल्लाह ताला ने उनको नींद दे दी, ऊंग आ गई। चंद सेकंडों के अंदर अल्लाह ताला ने दिल वाली पसली से किसको पैदा कर दिया? मां हव्वा को। इसलिए इंसान अधूरा है जब तक उसके साथ, बोलो भाई, नर और नार और मुजक्कर और मुअन्नस जोड़ा ना हो। इसलिए हदीस में भी है कि जब तक इंसान शादी नहीं करता, निकाह नहीं करता, वहां तक उसका ईमान भी कैसा रहता है? बोलो भाई, अधूरा रहता है। हदीस याद नहीं आ रही? याद आ गई तो मैं आपको सुना देता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने बाबा आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से, दिल वाली पसली से माँ हव्वा को पैदा किया। अब उसमें भी उलमा ने लिखा है कि हाथ की हड्डी से क्यों नहीं किया, पांव की हड्डी से क्यों नहीं किया, इधर की हड्डी से क्यों नहीं किया। तो यहाँ इशारतन उलमा ने लिखा है कि औरत, बीवी, माँ, बेटी, बहन मुसलमानों दिल के करीब रखने वाली चीज है। क्या कहा बोलो जोर से? दिल के करीब रहे, ये दिल के पसली से। उसको ज्यादा सीधा करने जाओगे तो टूट जाएगी। उसको जिस हाल पे है रखो, उसको हिकमत के साथ, मोहब्बत के साथ दिल समझाते रहो और अपनी जिंदगियों को बोलो जोर से गुजारते रहो। बहुत सीधा करने जाके भाई मुझसे ज्यादा बड़ी मौलवी बन जा रहे तो तुम मौलवी बन जाओगे, वो फना हो जाएगी। इसलिए वो टेढ़ी पसली से बनी, वो टेढ़ी ही रहेगी। उसको ज्यादा सीधा ना करे। हाँ, वक्त वक्त वक्फा वक्फे पर तो जगह जगह पर उसको तंबीह करते रहे, उसको दीन समझाते रहे। जैसा मौका मिला उसको दीन समझाते रहे। और जब उनके अंदर दीन आ जाता है तो मुसलमानों वो उसके पेट में बात नहीं रहती है और दूसरों तक पहुंचा के रहती है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दर्द नहीं, सब पेट में भरा रखते हैं। और दीन औरतों में दीन बहुत तेजी से फैलता है। अब्बा आदम अलैहिस्सलाम ने जब आंख खोली तो देखा, ओ भाई जन्नत तो थी लेकिन अब तो औरत भी आ गई। अब्बा आदम अलैहिस्सलाम तेजी कदम से आगे चलने लगे। अल्लाह ने कहा, खड़े रहो खड़े रहो, कहां जा रहे हो? अल्लाह आप मेरी माए काम कर रहे हैं। लेकिन तुए तो क्यों क्या जन्नत में बदुद्दा रुचे बकुल ना या आदम मुस्कुल अंत वजुकल जन्ना वकुल मिन हारगदन हैशुतुमा वला तक्रबा हादिही शजरा शादी करनी पड़ेगी, निकाह करना पड़ेगा, यहाँ लव नहीं चलेगा, यहाँ इश्क नहीं चलेगा, यहाँ मोहब्बत नहीं चलेगी, यहाँ बोलो भाई जायज चलेगा, जायज रास्ता चलेगा। अब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने रोका, तेरी है लेकिन निकाह करना पड़ेगा। ए मैं खुतबा करूं तुम भर दे मना पाए तो तेरा वाला हम जो भी नहीं कुछ यहाँ का डॉलर पाउन रियालियां का है मना पाए कहा मेरे नबी आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मर्तबा दुरूद पढ़ दो आपकी महर अदा हो जाएगी, आपकी महर अदा हो जाएगी। अल्लाह ने खुतबा पढ़ा और महर अदा की। अब्बा आदम अलैहिस्सलाम ने हमारे नबी पाक मोहम्मद रसूलुल्लाह पर एक मर्तबा दुरूद और सलाम पढ़कर भेजा, उनकी महर अदा हो गई, दोनों आपस में रहने लगे। जब रहने लगे जन्नत में रहने लगे वहां शैतान आया। क्या है बोलो जोर से? सांप की शक्ल में, मोर की शक्ल में आया। अब कैसे आया और कहां उतारा वो सब मैं तफसील में नहीं करूंगा, वो दूसरी मुलाकात में जितना याद आएगा बता दूंगा जैसा जैसा मौका। आज मोर जैसा भी नाचता हो जब उसके पांव पे नजर पड़ती है वो रोना शुरू करता है। क्यों? कि पांव के मोर पर शैतान सांप की शक्ल बनाकर लिपटा कर जन्नत में गया था।
और माँ हव्वा को बहकाया था और माँ हव्वा ने दो दाने खाए, वो दो दाने जन्नत से माँ हव्वा औरत लेके आई, एक दाने में से खून निकला और एक दाने में से पानी निकला। इसलिए आपने दुनिया में देखा होगा उसको महीने में माहवारी आती है, वो खून जन्नत से लेके आई और छोटी छोटी बातों में रोना शुरू करती है, मगरमच्छ के आंसू निकलना शुरू हो जाते हैं, ये भी जन्नत से लेके आई। दीन पर हो अल्लाह के लिए, दीन पर हो ना, फेसबुक टिकटॉक व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पे अपना टाइम बिगड़ो। ये मोबाइल इतनी अच्छी चीज है कि मुसलमानों पूरी दुनिया उसमें आ चुकी है, लेकिन हमने उसको गलत इस्तेमाल किया। दीन पर हो, दीन को समझो। अगर जो मुसलमानों हमें कोई लाख रुपया दे, ना लाख रुपया मांगता नहीं हूं किसी से, लेकिन कह रहा हूं मिसाल के तौर पर कि लाख रुपया कोई दे, हमें इतनी खुशी हासिल नहीं होती जिस तरह रात के तन्हाई में मुताले के दरमियान एक मसला समझ में आता है, हम खुद पे नाचते हैं, हाँ क्या मजा आता है। लाख रुपए देने के बाद इतनी मजा नहीं आती, वो लोग एक मसला समझने के बाद हमें मजा आता है। ये है नॉलेज, एजुकेशन, ये है दीन पढ़ना। जब दीन होगा तो मजा आएगी इंशाल्लाह जिंदगी में। तो खैर अजीजों मेरे प्यारो, अब्बा आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान, वो हाबिल और काबिल से वहां से कत्ल शुरू हुआ, नहीं वहां से बयान करना शुरू करना था, लेकिन क्या करो नहीं कर पाया, अल्लाह की मर्जी। बोलो भाई जोर से बोलो, अल्लाह की मर्जी। उसके दरमियान अल्लाह ने कितनी बातें कह दो, अल्लाह सबको बोलो भाई अमल की तौफीक अता, अल्लाह नजात का जरिया बना दे, अल्लाह हमारी जिंदगी को पलटने वाला बयान बना दे। बोलो और अल्लाह ये बयान का सवाब पूरे ईमान वाले मुरहमीन को पहुंचा कर उनकी रूह को खुश फरमा दे। अजीजों मेरे प्यारो, हाबिल और काबिल के अंदर दुश्मनियां हुई और औरत के लिए लड़े, इन दुनिया हलवतन खसरतन, ये दुनिया एक औरत के मानिन है, जैसे एक औरत बनठन कर बाहर निकलती है आने वाले मर्द के दिल को हिला देती है। इसलिए अल्लाह वाले लिखते हैं कि जब बन ढन कर औरत बाहर निकलती है वो जमीन पर पांव नहीं मारती, वो आने वाले मर्द के सीने पर पांव मारती है। इन दुनिया अल्लतुन खसिरतुन व इन अल्लाह मुस्तखलिफकुम फीहा फत्तकुद दुनिया वत्तकुन निसा फइन अव्वल फितनत बनी इसराइल कानत फिल निसा। ये दुनिया एक औरत के मानिन है, उसके धोखे में जो फंस गया, उसके लव में जो कोई पड़ गया, उसकी चाहत में कोई दीवाना हो गया, बर्बाद हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। तो मुसलमानों दुनिया कमाते कमाते अल्लाह को राजी करने वाली जिंदगी गुजारना है, बोलो इंशाअल्लाह। हाँ, इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला ने करबला की जमीन पर जाकर दसवीं मुहर्रम आशुरा का दिन और जुमा के दिन जाकर करबला की जमीन पर जाकर पूरे ईमान वाले मुसलमानों को ऐलान कयामत तक बतला दिया, हम मुसलमानों हम जालिमों का साथ नहीं देते, हम गलत लोगों का साथ नहीं देते, हम गलत के हाथ पर बैत नहीं करते, हम तो सच्चे लोग हैं और सच्चे लोगों का साथ देंगे इंशाअल्लाह। हम तो अल्लाह के रात के अल्लाह के रसूल और अल्लाह ने जो रास्ता बतलाया वो रास्ते पे चलने वाले हैं, हम गलत रास्ता चूज करने वाले नहीं है। गर्दन कटा दी लेकिन बोलो भाई गर्दन झुकाई नहीं, अल्लाह वाले गर्दन नहीं झुकाते, गर्दन कटा देते हैं अल्लाह के लिए लेकिन गर्दन बोलो जोर से नहीं झुका देते। और दसवीं मुहर्रम का रोजा रखो, सबसे पहले शरीयत इस्लाम में जो रोजा फर्ज हुआ था वो कौन सा है बोलो जोर से, दसवीं मुहर्रम का। फिर जाकर रमजान मुबारक के रोजे फर्ज हुए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए, तब रमजान के रोजे फर्ज हुए तो ये रोजे को मनसूख कर दिया और कहा अब कोई रोजा रखेगा तो मुस्तहब और सुन्नत के अंदर वो लोग गिनती की जाएगी। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो दसवीं मुहर्रम का रोजा रखेगा अल्लाह उसके पिछले एक साल के गुनाह को क्या कर देगा, अल्लाह के रसूल को बतलाया गया। अल्लाह के रसूल हमारे साथ मदीने में यहूदी लोग भी रोजा रखते, कहा अच्छा क्यों लोग क्यों रोजा रखते, पूछो इत्तला करो पता करो क्यों रोजा रखते, कहा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन से दरियाए नील से जब नजात मिली थी वो बोलो भाई दसवीं
मुहर्रम की और आशूर, ये बुखारी की हदीस है, ये बिल्कुल सही हदीस है, बुखारी ने इमाम बुखारी ने उसको नकल किया हुआ है। कहा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन से जो नजात मिली थी वो भी दसवीं मुहर्रम था और आशूरा का दिन था, इसलिए दसवीं मुहर्रम को ये यहूदी लोग उस खुशी में रोजा रखते। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अगर मैं आइंदा साल दुनिया में रहा तो मैं दो रोजे रखूंगा। कितने बोलो जोर से, नौ या दस, या दस या ग्यारह, दो रोजे रखूंगा। अब देखो यहां मैं ठहर कर एक चीज बतला देता हूं मुख्तसर। अल्लाह के नबी ने यहूदियत ईसाइयत गैरों के साथ, अल्लाह के साथ किसी को शरीक करने वालों के साथ एक इबादत में हमें जॉइंट नहीं होने दिया, तो गैरों का हम लिबास अपनाए, गैरों जैसे बाल कटाए, गैरों जैसे बैठकर खाना खाए, गैरों की तरह हम चले, गैरों की तरह हम कपड़े पहने, तो अल्लाह और रसूल कैसे बर्दाश्त करें। इबादत में मुशाबिहत इख्तियार करने को मना किया, इबादत में नकल मारने का मुशाबिहत इख्तियार होती है। दसवीं मुहर्रम का हम भी रोजा रखते हैं, वो भी रखते हैं, अगर ये मुशाबिहत इख्तियार होती है तो हम उनका उलट करेंगे, नौ या दस या दस या दोनों रोजे रखते हैं। अब इबादत में नकल मारने को मना किया तो बताओ बाल में कैसे चलेगा। हम इंग्लिश बाल कटाते हैं, हम चुस्त लिबास पहनते हैं, हम नंगा लिबास अपने माँ बहनों को पहनाते हैं, तो बताओ कैसे चलेगा। आप खुद फैसला करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दसवीं मुहर्रम आशूरा का दिन होगा और कयामत भी, बोलो भाई, दसवीं मुहर्रम आशूरा का दिन और जुमा का दिन होगा, इल्ला वक्त तुम्हारे सरों पर आकर गिर जाए। और याद रखो कयामत ईमान वालों पर, अरे कान खोल कर सुन लो, ईमान वालों पर कयामत नहीं आएगी, कयामत आएगी काफिरों पर। किस पर आएगी बोलो जोर से, काफिरों पर। ईमान वाला दुनिया में नहीं रहेगा, और जब ईमान वाला दुनिया में नहीं रहेगा तो कुरान कहता है इल्ला बगता, जैसे दुनिया चलती है चलेगी, और एक दम धमाका होगा, उस धमाके के अंदर एक भी इंसान बाकी नहीं रहेगा। और साइंस वाले 2004 में आए, पूरे जमीन के अंदर खजाना ढूंढ रहे थे, उसको अल्लाह ताला ने क्या बतलाया वो बाद में बतलाऊंगा। खैर अजीजों मेरे प्यारों, आज दसवीं मुहर्रम का हम रोजा और उसकी कदर करेंगे, बोलो इंशाअल्लाह। सही रिवायत है, उलमा ने लिखा है कि इस दिन और इस आशूरा के दिन दसवीं मुहर्रम को अब्बा आदम अलैहिस्सलाम की बोलो क्या हुई थी, तो तौबा। ये सही रिवायत है, कोई पक्की रिवायत नहीं है, उलमा ने लिखा है। अब्बा आदम अलैहिस्सलाम मां हव्वा चुप हो गई, अल्लाह ताला ने श्रीलंका में उतारा अब्बा को, और माँ को कहा उतारा जिद्दा, जिद्दा का माना क्या होता है दादी अम्मा, जिद्दा का माना होता है दादी अम्मा, दोनों को अलग अलग कर दिया। ये भी सीरत में सुनाऊंगा, जब रबीउल अव्वल में इंशाल्लाह मुलाकात होगी तो मैं सीरत में सुनाऊंगा कि अब्बा आदम अलैहिस्सलाम की दोनों की जुदाई क्यों हुई, और आज हम इतने गुनाह करने के बाद भी अल्लाह हमारे मियां बीवी के अंदर जुदाई क्यों नहीं डालता है, मैं कहीं इंशाल्लाह सुनाऊंगा, बोलो इंशाल्लाह, बहुत जल्दी मुलाकात करेंगे, बोलो इंशाल्लाह। अब्बा आदम अलैहिस्सलाम 40 बरस तक अपने चुप पर रोते रहे, कितने बरस, 40 साल। हम तो गुनाह करने के बाद मुतमईन, सब वो हारो कह दिया, इधर बोलो भाई थोड़ी सी चुप हो गए, वो भी बीवी ने दाने खा लिए, अल्लाह नाराज हो गया, और माँ हव्वा ने कहा तुम्हें भी खाओ। आदमी बीवी कहती है ना चालो ने अगर कई बलू चाल से रह गया, वही माँ हव्वा अब्बा आदम अलैहिस्सलाम बीवी हव्वा के बातों में आ गए, और दाने अभी मुंह में डाले थे हलक से नीचे भी नहीं उतरे, अल्लाह क्या हो गया, अल्लाह ने दुनिया में उतारा, फेंका नहीं है, लोग कहते फेंक दिया, ना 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 ना, नबी पर ये अल्फाज जेबा नहीं थे, उतार दिया गया। अब आदम अलैहिस्सलाम 40 बरस तक रोते रहे, उधर माँ हव्वा भी रोती रही, अब्बा आदम इतने रोए कि अब्बा आदम के आंसुओं से नहरें जारी हो गई, चरिंद परिंद जानवर हैवानात जमादात जब पानी पीते थे उस नहर से तो कहते हाय कितना मीठा पानी है, यूं अब्बा आदम ज्यादा रोने लगे कि अल्लाह मेरी चुप पर मेरी मजाक ये चरिंद परिंद भी उड़ा गए। उधर जिद्दा में माँ हव्वा भी रोती रही,
और उनके रोने से अल्लाह ने मेहंदी पैदा कर दी जो आज हम मेहंदी लगाते हैं। मेहंदी माँ हव्वा के आंसुओं से पैदा हुई। अब 40 बरस के बाद जिब्रील अमीन अलैहि सलाम का सलाम कहा सर उठाओ अब्बा आदम सर उठाओ चलो हज करने के लिए। हज करते करते तवाफ करते करते कौन नजर आया बोलो जोर से माँ हव्वा गले मिलकर वो 40 बरस की जुदाई मियां बीवी की 40 बरस की जुदाई गले मिलकर वो इतना रोए हदीस में आता है धड़ाम लेकर गिरे बेहोश होकर। जब होश आया अल्लाह ने सातों आसमान के दरवाजे हटाए पर्दे हटाए अर्शे मौला दिखाया अर्शे मौला के पायों पर लिखा था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अब्बा आदम ने कहा या अल्लाह तेरे नाम के साथ जिसका नाम है उसके सदके में मेरी तौबा को कबूल फरमा आमीन। अच्छा जिब्राइल को अल्लाह ने कहा मेरे नबी को मेरे आदम को के अगर तू मोहम्मद के सदके में ही जन्नत में मांग लेता तो तुझे जन्नत से ही निकालता ना। अब्बा आदम अलैहि सलातो सलाम ने कहा रब्बाना ये जिब्रील अमीन अलैहि सलातो सलाम ने दुआ से कहा इस तरह दुआ करो तुम्हारी तौबा कबूल रब्बाना सबको आती है रब्बाना सलमना अनफुसना व इन लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। हे अल्लाह मैंने मेरी जान पे सुन मुझे माफ। ज्यादातर उलमा ने लिखा है कि ये दुआ 10वीं मुहर्रम को अपनी पिछली जिंदगी की तौबा की नियत से पढ़ते रहे अल्लाह तुम्हारी तौबा को कबूल करके तुम्हें भी इंशाअल्लाह माफ कर देगा। अल्लाह हम सब का यहाँ बैठना कबूल फरमाए नजात का जरिया बनाए मगफिरत का असबाब बना दे और जितनी भी बातें कही अल्लाह मुझे और आपको सबको अमल की तौफीक अता फरमाए आमीन। वो आखिर होता मैंने आपकी